Good morning, viewers, and very warm welcome to the 18th episode of the Meet the Media Veterans series. First of all, we are very sorry there is some technical issue today. Nevertheless, we are now restarting the show. Today in the episode, we have someone who is a phenomenon and known for defining the new aesthetics in Indian cinema and theatre. Shabana Azmi says he is the best, there is no one like him. His films have been seen to attract audiences and international critical acclaim. The Lincoln Center and the United Nations in New York, the Memorial Hall at Stanford University, the Universal Studios Amphitheater in Los Angeles, the Waterman's Art Center in London, and the Durban Playhouse in South Africa are some of the theaters he has performed at. Before presenting his detailed introduction, may I first welcome the one and only veteran film theater director and screenwriter, Mr. Froz Abbas Khan, to the show. Very warm welcome, Froz bhai. It's such an honor having Mr. Froz Abbas Khan on the show today. And to moderate the session, we have with us veteran film and cultural journalist, Mr. Ajit Rai with us. Warm welcome to you, Ajit ji. Thank you, Rizwan. Absolutely honored having both of you on the show today. So before we formally begin the show, let me present a detailed intro of Froz sir to the audience. Nobel laureate Nelson Mandela called his film Gandhi My Father deeply moving and a rare achievement. Some of the best actors in India, including Shabana Azmi, Farooq Sheikh, Anupam Kher, Satish Kaushik, and many more, have given their finest performances under his direction. He is winner of the 3 national awards and several international film awards for Gandhi, My Father. His theatrical work has traveled extensively across India and globally, playing to the huge applause and critical acclaim. His plays like Royal Hunt of the Sun, Eva, Mumbai Ma Chal Jaiye, Tumhari Amrita, Salgrah, Mahatma vs. Gandhi, Salesman Ramlal, Kuch Bhi Ho Sakta Hai, Dinner with the Friends, and recently Mughle Aazam, the musical, and Ronak and Jasti are some of the landmark productions. His English theater production of Mahatma vs. Gandhi created a sensation wherever it was played. Major newspapers in India wrote laudatory articles on the play. News channels like BBC and NHK Japan featured it in their primetime news show, and New York Times called it the finest English play to emerge from India in a long time. His work in the field of entertainment education program, Main Kuch Bhi Kar Sakti Hoon, that uses the medium of television for social behavior change and women empowerment, has been hailed internationally as pathbreaking. He was the first artistic and the festival director of Prithvi Theatre. It is such an honor having Froz Saab on the show today. May I request Ajit ji to kindly moderate this session now. Thank you so much. Thank you, Rizwan. Firoz bhai, aap swagat hai. Dosto, Firoz Abbas Khan ka parichay aapne suna itna bada. The great legend of our Indian theater and film industry. To hum baat shuru karte hain. Firoz bhai, aapne ek bar mujhe interview mein kaha tha. Saal pahle National School of Drama mein. Jab aap salesman Ramlal lekar aaye the. कि आप लोग मुंबई में इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन की देन है और शफीन लेकर बहुत सारे लोगों का आपने जिक्र किया था, तो थोड़ा सा हम शुरू करना चाहते हैं कि जहां से आपकी अब ब्रिंगिंग हुई और वो कैसा दौर था मुंबई में इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन का और मुंबई में आपकी कॉलेज लाइफ का। देखिए, मैं कोई थिएटर डायरेक्टर या फिल्म डायरेक्टर बनने के लिए एजुकेशन मेरी नहीं थी। मैं तो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट या मैनेजमेंट में जाने वाला था। तो एक कॉलेज है नरसिंह मुंजी कॉलेज, मैं वहाँ पढ़ता था। लेकिन वहाँ का एक ट्रेडिशन था कि हमारे यहाँ बहुत बड़े बढ़िया बढ़िया एक्टर्स और डायरेक्टर्स हुआ करते थे, और इंटर कॉलेजिएट कॉम्पिटिशन जो था वो बहुत ही इंटेंस हुआ करता था। और उस जमाने में बड़े अच्छे अच्छे एक्टर्स जो थे वहीं से आते थे। हमारे पास कोई ट्रेनिंग कॉलेज या इंस्टीट्यूशन ऐसा कुछ था ही नहीं। हम तो सीधे जाते थे स्टेज पर और वहाँ जाके काम करते थे। तो ये जो इंटर कॉलेजिएट का जो स्टैंडर्ड था वो बहुत हाई था, और उसी में शफी इनामदार मेरे डायरेक्टर हुआ करते थे। साथ में मेरे को एक्टर कॉलेज में थे, परेश रावल मेरे सीनियर थे वो वहाँ, और उसके साथ साथ दूसरे डायरेक्टर्स भी थे। और ऐसे बहुत सारे एक्टर्स जो आप देख रहे हैं आप सिनेमा में जो बम्बई से आते हैं, वो बहुत सारे इंटर कॉलेजिएट कॉम्पिटिशन से आए। उसका स्टैंडर्ड बहुत ऊंचा हुआ करता था एंड इट यूज्ड टू बी वेरी इंटेंस। खास करके इप्टा का एक कॉम्पिटिशन हुआ करता था, तो इप्टा अभी भी वो करते आ रहा है, पता नहीं कितने सालों से करता आ रहा है इंटर कॉलेजिएट हिंदी ड्रामा कॉम्पिटिशन, और मेरी शुरुआत एक तरीके से वहीं से हुई है। फिरोज भाई, वहां से हम आते हैं सीधे पृथ्वी थिएटर पर। आपने पृथ्वी थिएटर शुरुआती दिनों में पृथ्वी थिएटर से जुड़े, और आज सब जानते हैं कि पृथ्वी थिएटर इस देश का एक बहुत बड़ा कल्चरल आइकन जैसा। वैसी संस्था लगभग दुर्लभ है इस देश में, इट्स वन एंड ओनली पृथ्वी थिएटर। थोड़ा सा उन दिनों
याद करेंगे 80s में उस समय कैसा माहौल था और कैसे आप जुड़े पृथ्वी थिएटर से? देखिए, पृथ्वी थिएटर 78 में शुरू हुआ था और मैं ये मानता हूँ कि इतने बेहतरीन नाटक और इतने बेहतरीन कलाकार उस दौर में काम करते थे और खास करके NSD से बहुत आए थे नए नए, जिसमें पंकज कपूर थे, अनुपम खेर थे और एनके अपना के रैना, आलोक नाथ और आप नाम ले लीजिए, और सबके अपने ग्रुप थे। उसमें नादरा जी का अपना एक ग्रुप था और उसके साथ अनु कपूर और उनके भाई बड़े अच्छे डायरेक्टर हुआ करते थे, ओम पुरी, नसीरुद्दीन शाह, ये सारे के सारे पृथ्वी थिएटर में काम करते थे और बड़ा अच्छा माहौल था और बहुत हेल्दी कंपटीशन था कि हमें ऐसा लगता था कि उन्होंने ऐसा किया है तो हमें उससे बेहतर करना चाहिए। तो वहाँ रंजीत कपूर के बड़े अच्छे अच्छे प्लेस हुआ करते थे जो उन्होंने वहाँ से लाए थे, बिच्छू, एक रुका हुआ फैसला वगैरह वगैरह। इप्टा ने बहुत अच्छे अच्छे प्लेस किए जहाँ शबाना अभी भी काम करती थी, MS सत्यू डायरेक्ट करते थे, तो एक बहुत ही खूबसूरत माहौल था वहाँ। एंड चूंकि हमारे पास ऐसा कोई थिएटर था ही नहीं, तो पहली बार जब ये पृथ्वी थिएटर जैसा स्पेस हमको मिला तो सारे के सारे जो है उस पर टूट पड़े, जुड़ गए उसमें और बहुत ही बेहतरीन नाटक उस जमाने में हुआ करते थे। फिरोज भाई, उस समय सिनेमा और थिएटर का क्या रिश्ता था? क्योंकि इस समय जब मैं पृथ्वी थिएटर को देखता हूँ तो वहाँ बहुत सारे नौजवान और बहुत सारे कास्टिंग डायरेक्टर्स और बहुत सारे लोग घूमते दिखाई देते हैं और बहुत सारे नौजवान की आंखों में मैं एक चमक देखता हूँ कि शायद किसी डायरेक्टर की नजर उस पर पड़ जाए। तो अब तो इस समय हुआ, मैंने इस समय का तो सीन अजीब होगा पूरे देश में। उस समय आपका सिनेमा और थिएटर से क्या रिश्ता आपको दिखता था पृथ्वी थिएटर में? देखिए, ऐसा है कि आप थिएटर एक तरीके से पृथ्वी थिएटर एक प्लेटफॉर्म बन गया था क्योंकि उस जमाने में सिर्फ जो शुरुआत जब हुई तब सिर्फ सिनेमा ही था और थिएटर था। सो थिएटर पे लोग जो एक्टर्स आते थे उन्हें देखने के लिए बड़े बड़े डायरेक्टर्स आते थे, राइटर्स आते थे। जावेद अख्तर साहब उस जमाने में चोटी पर थे एज अ राइटर, वो आकर सारे प्लेस देखा करते थे। यश चोपड़ा जी आकर देखते थे, ऐसे बहुत सारे डायरेक्टर्स आते थे एंड वो आकर देखते थे और वहाँ जो अच्छे एक्टर होते थे उनको सिनेमा में ले जाते थे क्योंकि आपके पास दो ही जरिए थे, थिएटर और सिनेमा। मतलब पैसे अगर आपको बनाने हैं, करियर बनाना है, तो उसके लिए आप फिल्में ही थी। और उसके साथ साथ बाद में जब टेलीविजन जब खुला तब तो खैर वहाँ और होड़ लग गई कि कास्टिंग डायरेक्टर वगैरह सब आकर देखते थे। तो एक तरीके से पृथ्वी थिएटर एक प्लेटफॉर्म बन गया था कि जहाँ लोग अपना काम दिखाते थे और फिर उसके साथ में उन्हें फिल्म और टेलीविजन में काम मिलता था। फिरोज भाई, शशि कपूर के बारे में थोड़ा सा बताइए क्योंकि शशि कपूर अकेले ऐसे दिखते हैं मुझे जिन्होंने क्वालिटी फिल्में बनाई, पृथ्वी थिएटर को खड़ा किया, और उनके आपके कोई अनुभव हो आपके, और वो तो हम लोग बहुत उनको महत्व देते हैं मुंबईया सिनेमा में। वो चाहे जैसी भी फिल्में करते रहे हो वो वहां से पैसे लाते थे और वो अच्छी अच्छी फिल्मों में इन्वेस्ट करते थे। आपका कोई ऐसा अनुभव, यादगार अनुभव जो शशि कपूर के साथ? देखिए, हालांकि ये थिएटर प्रैक्टिकली चलाती थी जेनिफर कपूर जी, लेकिन एक तरीके से देखा जाए तो शशि कपूर बहुत एक ये कहिए कि एक चट्टान की तरह पीछे खड़े थे पृथ्वी थिएटर के लिए और उन्होंने अपना सब कुछ जो है पृथ्वी थिएटर और जो आप कहते हैं पैरेलल सिनेमा या मीनिंगफुल सिनेमा, इसमें उन्होंने अपनी सारी पूंजी डाल दी। अपनी पूरी जिंदगी जो है एक मेन स्ट्रीम में कमाते थे और यहाँ लाकर वो सब दे देते थे। तो एक सबसे बड़ी बात उनकी खसूसियत ये थी कि वो और जेनिफर कपूर हर नया प्ले देखने आते थे और दूसरी बात ये थी कि वो हर बार प्ले के बाद में बैक स्टेज में आके लोगों को मिलते थे और दूसरी बात वो हर बार, एक पृथ्वी का अपना एक ट्रेडिशन है कि कोई भी चाहे ट्रस्टी हो या जो भी हो बिना टिकट के वो प्ले नहीं देखता था। और फिर वहां से पृथ्वी थिएटर में जो एक्टर्स काम करते थे बहुत सारों को उन्होंने फिर अपनी फिल्मों में भी लिया है, तो उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है थिएटर के लिए और सिनेमा के लिए। तो पृथ्वी कपूर, ये शशि कपूर और पृथ्वीराज कपूर और ये बड़े बड़ा खानदान था पृथ्वी थिएटर के पीछे, एक बड़ी लीगेसी, आप उससे अलग कब हुए और कैसे हुए? मैं कभी अलग हुआ ही नहीं, अभी भी जुड़ा हूँ। अलग ये हुआ है कि मैं चूंकि हुआ ये कि जब जेनिफर कपूर जी का देहांत हो गया, इंतकाल हो गया, तो फिर परिवार ने मुझसे कहा, शशि जी ने कहा कि भाई चूंकि मैं बहुत करीब था और मैं वहाँ के कामकाज के बारे में जानता था, तो उन्होंने कहा कि इसकी बागडोर जरा आप अपने हाथ में ले लीजिए
और फिर मेरे साथ में हमेशा कुणाल कपूर रहे हैं, तो कुणाल कपूर और फिर हमने मिलकर जो है थिएटर को आगे बढ़ाया, क्योंकि जेनिफर कपूर जी की एक शख्सियत थी और उसके साथ साथ जो लोगों का प्यार था उनके साथ में, वो इतना जुड़ा हुआ था कि लोगों की इतनी अपेक्षाएं थी पृथ्वी थिएटर के साथ में कि ये जरूरी था हमारे लिए कि जो प्रिंसिपल और जो विजन था उनका, उन उन सिद्धांतों पर, उन वैल्यूज पर, उन संस्कारों को लेकर हम पृथ्वी थिएटर को आगे बढ़ाएं। तो फिर कुणाल कपूर ट्रस्टी बने और मैं उनके साथ में रहा बहुत सालों से और अभी साथ में हूँ। लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि फिर मुझे लगा कि मुझे अपना आप खुद अपना मुझे काम करना चाहिए, वरना मैं एक एडमिनिस्ट्रेटर या मैं एक इवेंट मैनेजर बनकर रह जाऊंगा। तो मुझे अपने खुद प्लेस करने चाहिए, मुझे अपने पैरों पर खड़ा होना चाहिए एज अ डायरेक्टर। और फिर वो मेरी शुरुआत थी जब मैंने तुम्हारी अमृता 1992 में जब मैंने किया, तो उसके साथ में मैं जो है रोजाना जो काम था उसमें नहीं था, लेकिन उस वक्त तक संजना कपूर आ गई, काफी ट्रेन हो चुकी थी और संजना ने फिर जो है अपना उठाया और संजना ने फिर पृथ्वी को बहुत ऊंचाई तक गोले गई। फिरोज भाई, तुम्हारी अमृता के जब 20 साल पूरे हुए थे तो आपने मुझे बुलाया था, इंडिया सेंटर में बहुत बड़ा शो हुआ था और लोग से हमारे अजीज और इतने अजीज अभिनेता आरिफ शेख अब हमारे बीच नहीं है शबाना, और वो ऐसा लगता है कि एक दो ही एक्टर और वही सेम एक्टर सेम स्क्रिप्ट और 20 साल तक कंटिन्यूअस चलती रही, मतलब तो लोग जाहिर है जवान रहे होंगे उस समय की उनकी और उनकी जो आवाज की लचक रही होगी। मैंने 20 साल बाद भी शो देखा तो वो वही बरकरार थी। और एक शो में मुझे और भी याद है, मैं रिजवान से कह रहा था कि ये यहाँ सिरी फोर्ट में आपने किया था, 2000 ऑडियंस थी और ऑडियंस ना लाइट ना चमक दमक ना चमत्कार, केवल शब्दों का जादू बोल रहा था और वो सब पर हम लोग देख रहे थे। तो आप उस 20 साल की जर्नी को और थोड़ा सा तुम्हारी अमृता कैसे मैटरलाइज हुआ, शायद मैं भूल नहीं रहा हूं तो उसको लिखा था जावेद सिद्दीकी ने। जी हाँ, जी हाँ जी। तो देखिए ऐसा है कि जेनिफर, हम हर साल 28 फरवरी जेनिफर कपूर की बर्थ एनिवर्सरी हम मनाते हैं और पिछले लगभग समझ लीजिए कि 28-30 साल से जाकिर हुसैन साहब 28 तारीख को हमेशा परफॉर्म करते हैं पृथ्वी थिएटर में एज अ ट्रिब्यूट टू जेनिफर कपूर नाउ। तो वो जो 28 तारीख का दिन था, तो जब मुझे ऐसे लगा कि मुझे जब उनका इंतकाल हो गया उसके बाद में मुझे लगा कि मुझे मैं कैसे ट्रिब्यूट दूं, मैं कैसे अपने आप को एक्सप्रेस करूं, तो इसलिए मैं एक प्ले करना चाहता था। और मेरे एक दोस्त हैं अमेरिका में चंद्रकांत शाह, उन्होंने मुझे कहा कि तुम एक ये प्ले बड़ा इंटरेस्टिंग है लव लेटर्स, जिसमें सिर्फ दो लोग बैठते हैं और कहानियां अपना क्या कहते हैं लेटर्स पढ़ते हैं। तो मैंने वो प्ले पढ़ा और मुझे लगा कि बहुत बहुत जबरदस्त चीज़ है ये, बड़ा मजा आएगा। और सबसे बड़ी बात इसमें ये थी कि पहली बार ऐसे लगा कि बिना किसी सपोर्ट के हम एक प्ले कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, बड़ा एक्सपेरिमेंट जो था। तो फिर मैं एक बार वो देख रहा था भारत एक खोज टेलीविजन सीरियल, तो वहां मुझे एक एपिसोड में कुछ मैंने देखा कि बहुत ही खूबसूरत राइटिंग थी उसकी, तो मैंने ढूंढा कि कौन है ये राइटर, तो पता चला कि ये जावेद सिद्दीकी साहब है। मैं उन्हें पर्सनली मिला नहीं था मैं, तो एम एस सत्तू से मैंने कहा, तो उन्होंने मेरी उनकी दोस्ती कर ली उनके साथ में। और फिर मैंने उनसे मेरी बात हुई और हमने कहा कि देखे ये तो सिर्फ फॉर्म है, बाकी हमें उस ओरिजिनल से बहुत कम लेना देना है, आप इसको यहाँ से अपने तरीके से आप इस प्ले को करें। मेरी कुछ एक डेढ़ घंटे मेरी उनसे बात हुई, मैंने कहा मेरे दिल में क्या है इस प्ले को लेकर। और ये एक ट्रिब्यूट था जेनिफर कपूर के लिए और ये प्ले था सिर्फ 4 शो के लिए। तो जब मैं गया तो जेनिफर शवाना से मैंने कहा, तो शवाना ने पहले मुझे कहा तुम अंग्रेजी में क्यों नहीं करते, तो मैंने कहा नहीं मुझे अंग्रेजी में नहीं करना है। तो फिर जब जावेद साहब ने उसका नरेशन दिया तो जो है शवाना खूब फूट फूट कर रो पड़ी, फूट फूट कर रो पड़ी, अनकंट्रोलेबल थी वो। और देन उसके बाद में अपना फारूक साहब भी थे और फिर उससे कहा कि ये प्ले हम करेंगे करेंगे, लेकिन हमारा ये तय था कि सिर्फ 4 शो होगा, ये जो हम ओपन कर रहे थे अपना एज अ ट्रिब्यूट पृथ्वी थिएटर के अंदर। तो 3 दिन का हमारा फेस्टिवल हमने किया, एक में अलरमर वली थी जो डांस कर रही थी, एक दिन मेरा प्ले था और फिर जाकिर साहब का परफॉर्मेंस था। तो ये वहाँ से इसकी शुरुआत हुई और हमें ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि ये प्ले वहाँ से लेकर कहाँ जाएगा। जब हमने पहली बार इसकी रिहर्सल की थी तो ऑडियंस में कुछ 8 लोग थे टेक्निकल रिहर्सल में, उसमें से 10 लोग थे, उसमें से 8 लोग सो गए थे। उनको लगा कि ये प्ले तो, और मुझे लगा कि इससे खराब जो चीज मैंने अभी तक की नहीं है
और ये लग रहा था साथ में कि शबाना या फारूक शेख ये इतने बड़े एक्टर्स हैं, ये क्यों अपना रेपुटेशन जो है इसमें वो खराब कर रहे हैं। तो फिर ये हमने जो प्ले किया था, और उसमें सबसे बड़ी बात जो आज भी आपको जब आपने देखा वो आपको जो उसमें जो खूबसूरती वो इसकी ये थी कि ये बिल्कुल जो आप नॉर्मल एक्टिंग करते हैं ये इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसमें ये इंस्ट्रक्शन है कि आप कभी भी डायलॉग्स को याद नहीं करेंगे, कि जिस रोज आप जैसे हैं, जो आपको हो रहा है उसके साथ में आप ये लेटर्स पढ़ेंगे। तो उससे क्या हुआ है कि उसकी जो खूबसूरती के साथ साथ वो हमेशा ऐसा लगता है बहुत फ्रेश है, और कभी भी वो एज नहीं हुआ। चाहे वो एक्टर्स एज हो गए होंगे, लेकिन वो जो प्ले है वो वैसा ही वैसा रहा है, क्योंकि वो कभी भी डायलॉग याद नहीं करते हैं, वो बिल्कुल वहां जो उनको हो रहा है उसके साथ में वो आपके साथ में जुड़े रहते हैं, और हर ऑडियंस के साथ मुझे लगता है कि वो एडजस्ट होने लगता है। फिरोज साहब, ये अद्भुत, ये एक ब्रिलियंट एक्सपेरिमेंट इंडियन थिएटर में, मैंने तो कभी देखा नहीं। पिछले 40 सालों से मैं देश और दुनिया का थिएटर देख रहा हूँ, कभी मैंने नहीं देखा इस तरह का प्ले। आप क्या ये कल्पना कर सकते हैं कि फारूक शेख के जाने के बाद किसी दूसरे एक्टर की कल्पना कर सकते हैं जिससे वो प्ले दोबारा रिवाइव हो सके? देखिए, मेरे लिए ये प्ले रिवाइव तो करना होगा, क्योंकि जावेद साहब ने इतना खूबसूरत प्ले लिखा है। हालांकि मैं तो ये कहूंगा कि इस प्ले के अगर कोई स्टार है तो वो है जावेद सिद्दीकी, क्योंकि उन्होंने जो लिखा है कि सिर्फ शब्दों के जरिए आप जो है ऑडियंस को 2 घंटे तक बांध कर रखते हैं और उसे पूरा के पूरा एक थिएटर अनुभव मिलता है। तो ये होगा कि इस प्ले को तो करना है। देखिए, ऐसा था कि 1 साल तक तो मैं उस स्क्रिप्ट को भी देखता था, मुझे रोना आता था। मैं उस स्क्रिप्ट को टच भी नहीं कर सकता था, उसे छू भी नहीं सकता था, क्योंकि इतनी सारी यादें जुड़ी हुई हैं। लेकिन वक्त अपने आप में एक ऐसी चीज है कि वो आपके घावों को भरने लगता है। तो अब जो मैं समझता हूँ कि मेरी तैयारी है कि मैं करूँ, ये बिल्कुल नए एक्टर्स के साथ में होगा। जी हाँ, फारूक शेख को रिप्लेस करना तो इम्पॉसिबल है, लेकिन एक प्ले की अपनी एक उम्र है, उसकी अपनी उसका अपना एक जज्बा है, और ये इतनी खूबसूरत चीज है तो मैं नहीं चाहता हूँ कि ऑडियंस उससे वंचित रहे। तो उसे हम जरूर शुरू करेंगे, और हमेशा जावेद अपना क्या कहते हैं फारूक साहब की याद तो हमेशा रहेगी उनकी। मैं समझूंगा कि उनका प्रेजेंस रहेगा जब भी हम शो करेंगे, तो मुझे लगता है कि अपना फारूक साहब उस शो में जरूर शामिल होंगे, ऐसा मैं मानता हूँ। सही सही बात है। और फिर हम आते हैं महात्मा वर्सेस गांधी पर। वो एक ऐसा प्ले है, प्ले आपने बहुत सारे किए और मैं रेस्पेक्ट करता हूँ आपके सारे प्ले की क्वालिटी, उसका परफेक्शन, उसकी चीजें। और खुद मैं रिजवान से बोल रहा था कि सेल्समैन रामलाल का वो सीन मैं भूल ही नहीं सकता, जिसमें बहुत छोटी सी रोशनी छिरी से आ रही है और सतीश कौशिक, उनके दोनों बेटे नालायक हैं, लेकिन सतीश कौशिक मानने को तैयार नहीं होता, वो मिडिल क्लास मैन, कि उसके बेटे हो गए हैं किशोर कदम, और वो सीन इतना अद्भुत सतीश कौशिक ने परफॉर्म किया। फिर भी वो जो शोहरत मिली और जो धन मिला और जो दुनिया भर में आपने नाम कमाया, वो गांधी बहुत ही ज्यादा लोकप्रिय और बहुत ही ज्यादा क्वालिटेटिव प्ले था, जिसमें एक तरफ नसीरुद्दीन शाह थे और आपने के मेनन को कास्ट किया था। शायद के मेनन की कोई बड़ी परफॉर्मेंस और प्रेजेंस स्टेज पर उससे हमें देखने को नहीं मिलती। थोड़ा सा महात्मा गांधी और उसकी ग्लोबल जर्नी के बारे में बताइए, जैसे नेल्सन मंडेला ने उसके बारे में जो कहा और लिखा, बारे में रिजवान ने कहा, थोड़ा सा हम उस जर्नी को याद करें। देखिए, जर्नी उसकी ये थी कि ये पहले मराठी में हुआ था ये प्ले, और बहुत ही खूबसूरती से बनाया था, और मैंने उस प्ले को देखा भी था। लेकिन उससे पहले बात ये थी कि बहुत साल पहले जब लंदन में गया था, तुम्हारी अमृता का जब प्ले हो रहा था, तो वहाँ हमने नेहरू सेंटर में ये प्ले किया था, और गोपाल कृष्ण गांधी जो उनके ग्रैंडसन है वो वहाँ के हेड हुआ करते थे, तो उनके कहने पर मैंने वहां शो किया था। और फिर रात में मेरी उनसे बात हुई थी, तो उन्होंने मुझे बताया था हरिलाल गांधी के बारे में, और वो कहते थे कि वो उनके बहुत ही प्रिय थे, वो उन्हें बहुत चाहते थे, और उनके बारे में कहा कि उनकी जिंदगी ऐसी थी। तो मैंने उनके बारे में कुछ जानता नहीं था, लेकिन वो थॉट मेरे दिमाग में था। फिर बाद में मैंने जब प्ले देखा तो मैं प्ले से बहुत खुश हुआ, देखकर बहुत मुतासिर हुआ, मुझे लगा कितना अच्छा काम किया है। लेकिन फिर मैं चुप हो गया था उसके बाद में। फिर धीरे धीरे दिमाग में आने लगा कि नहीं, ये इसे एक लार्जर ऑडियंस की तरफ ले जाना पड़ चाहिए हमें। तो फिर ये प्ले मैंने सोचा कि मैं अंग्रेजी में करूंगा, क्योंकि ऑलरेडी उसके गुजराती और शायद हिंदी वर्जन भी हो चुके थे। तो मैंने फिर सोचा कि मैं इसे
अंग्रेजी में करूंगा, और नसीरुद्दीन शाह को मैंने अप्रोच किया, वो भी बहुत खुश थे करने के लिए, क्योंकि उनके लिए भी एक चुनौती थी कि ओरिजिनल गांधी फिल्म में वो नहीं कर पाए थे, तो उनको एक और मौका मिला था कि वो ये करें, और बड़ा अच्छा रिश्ता रहा मेरा उनके साथ में एज एन एक्टर एंड डायरेक्टर। बहुत अच्छी अच्छी बातें हम करते थे, मुझे बहुत कुछ सीखने मिला उनसे, और एक साथ साथ ये भी जो था हमारा एंगेजमेंट रहा कि ये होता था रिहर्सल में कि दूसरे एक्टर्स लेट आते थे, हम दोनों सबसे पहले पहुंच जाते थे, तो उनका जज्बा बहुत पसंद आया। और के मेनन को तो मैंने कभी स्टेज पर भी नहीं देखा था, उसे मैंने पृथ्वी में देखा था, तो मुझे लगा कि इसमें कोई बात है, कि है कोई चीज है इसमें, स्पेशल है ये, तो फिर मैंने उसे कास्ट कर लिया प्ले के अंदर। और उसके बाद में ये हुआ कि दुनिया भर में ये प्ले गया, अमेरिका में सब जगह ट्रैवल किया गया ये प्ले, और उसके बाद में तो जैसे कहते हैं रेस्ट इज हिस्ट्री। उसकी जर्नी में तकलीफें बहुत आई, क्योंकि लोगों को ये लगता था कि ये प्ले शायद कहीं एंटी गांधी है, हालांकि ऐसा है ही नहीं, लेकिन लोगों को लगने लगा था कि गांधी विरुद्ध नाटक है, ये ऐसा था नहीं, लेकिन ऐसी अफवाहें फैली, तो कोई स्पॉन्सर नहीं मिलता था। हम जब दिल्ली आए तो एक स्पॉन्सर था, वो खुद जो है उसने हाथ ऊंचे कर लिए, कहा कि भाई हम कंट्रोवर्सी में नहीं आना चाहते हैं। तो जब भी आप कोई इस किस्म का प्ले करते हैं तो आपको अकेले ही चलना पड़ता है, क्योंकि साथ में हर आदमी डरता है, आपको सब सहानुभूति तो देते हैं लेकिन हाथ बहुत कम आपका जो है वो पकड़ते हैं इस जर्नी के अंदर। तो बड़ी मुश्किलें आई, फाइनेंशियली उस प्ले को चलाना बड़ा मुश्किल था, लेकिन फिर भी हम जुटे हुए थे उसमें और लगे रहे, और दिल्ली में ये प्ले फिर जो है बहुत पॉपुलर हुआ, 2-3 बार हम लेकर आए उसे। और उसके बाद में तो मैं समझता हूँ कि प्ले होने से पहले हमें नहीं लगता था प्ले इतना चलेगा, मुझे अकेले यही लगता था कि कुछ होंगे उसके बाद में बंद हो जाएगा, लेकिन माहौल भी कुछ ऐसा था कि हर आदमी ये सोचने लगा था कि एंटी गांधी प्ले है, और उस टाइम कुछ ये भी था कि लोग प्रोटेस्ट करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन एक बार जब लोगों ने प्ले देखा तो उन्हें समझ में आ गया कि उस किस्म का प्ले है ही नहीं वो। और फिर उसकी जर्नी आगे हुई, और आगे जाते जाते फिर बाद में वो फिल्म में तब्दील हुई, और उसके बाद ये प्ले साउथ अफ्रीका में गया है। मैं यहीं पर आना चाहता था फिरोज भाई कि ये जो महात्मा वर्सेस गांधी प्ले था, उसी वही इंस्पायर्ड किया आपको, उसी ने किया फिल्म बनाई गांधी माय फादर। देखिए मैं ये फिल्म बनाना पहले और बाद में चंद्राकर का की राइटिंग थी, चंदूलाल चंद्राकर या कुछ उनका नाम मुझे याद है, लेकिन खैर, तो ये गांधी माय फादर फिल्म की अवधारणा और अनिल कपूर उसके लिए के लिए राजी हुए, तो वो कैसे बनी, फिर इसकी बात करते हैं थोड़ा। देखिए अपना गांधी माय फादर में कभी फिल्म बनाना ही चाहता था, मैं एक्चुअली फिल्म करना ही नहीं चाहता था, मुझे थिएटर बहुत था, मैं लगता था कि मैं थिएटर मीडियम मुझे बहुत ज्यादा जो है पसंद था, और मुझे लगता था कि इस थिएटर मीडियम में मैं नई नई चीजें कर सकता हूँ, सिनेमा से थोड़ा मुझे डर लगता था, मुझे लगता था कि मैं सिनेमा नहीं कर पाऊंगा, और मैं प्लेस को कभी सिनेमा में करना ही नहीं चाहता था, और मेरे जितने भी प्लेस है बहुत वक्त तक तो मैंने कभी उसे शूट भी नहीं किया था, और मैं उसे स्क्रीन पर देखना ही नहीं चाहता, मुझे लगता है कि वो जो बात जो लाइव एक्सपीरियंस की है वो स्क्रीन पर आती नहीं है। लेकिन वो धीरे धीरे पता नहीं क्या हुआ कि काफी लोगों ने मुझे कहा कि नहीं इसे फिल्म में करना चाहिए, तो पहले तो मैंने उस प्ले से अपने आप को दूर किया, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि ये प्ले की फिल्म बने, तो मैंने इस पर और रिसर्च किया, और मैं साउथ अफ्रीका गया और बहुत सारे दूसरे लोगों को मिला, गांधी परिवार को खूब मैं मिला, उनसे बातें की। तो हालांकि इंस्पिरेशन तो अपना इसकी जो ओरिजिनल किताब है चंदूलाल दल्लन की एक किताब थी, और फिर बाद में हमारे एक गुजरात राइटर है जिन्होंने प्रकाश नो परछायो करके अपना किताब लिखी थी अपना उस पर आधारित, तो वो जो थे अपना उनकी किताब भी थी, उनसे भी मैं खूब मिला। तो इन लोगों की अपना जो लिखी हुई चीज थी वो परिवार साउथ अफ्रीका में लोगों को जाके मिलना और वो सारा कुछ जो है रिसर्च मिलाकर फिर बाद में फिल्म की स्क्रिप्ट बनी इसकी। और फिर अनिल कपूर और मेरे रिश्ते बड़े अच्छे थे, तो वो बहुत खुश हुए कि उसको जब मैंने पहली बार जब स्क्रिप्ट मैंने जब उन्हें जब मैंने पढ़ाया जब मैंने सुनाया उन्हें तो बहुत उनको अच्छा लगा, और फिर वो इस फिल्म के साथ में जुड़ गए। वो इसलिए भी कि अनिल कपूर को उसी के कारण नेशनल अवार्ड भी मिला, और आगे चलकर आप देखें तो गांधी माय फादर एक दुनिया भर जहां जहां ये दिखाई गई लोग उसके पीछे पागल थे, बस दुर्भाग्य एक ही रहा कि उसको ऑस्कर अवार्ड में इंडिया की एक ऑफिशियल एंट्री के तौर पर नहीं भेजा गया। मेरा मानना है एज ए फिल्म क्रिटिक की यदि उस साल उस फिल्म को भेजा जाता तो वो फिल्म थोड़ी सी बेहतर करती उस फिल्म के मुकाबले
जिसको भेजा गया था, आपका कोई ऑब्जर्वेशन इस बारे में? देखिए, मैं इन सारी चीजों में पढ़ता नहीं हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि यकीनन ये है कि इतनी सारे फोर्सेस होते हैं और इतनी सारी चीजें होती हैं कि ये जब सियासत आ जाती है, पॉलिटिक्स आ जाती है, ये सारी चीजें आ जाती है चीजों में, और ये भी है कि एक ज्यूरी है, वो ज्यूरी अपनी समझ और सोच के हिसाब से उनको लगता है कि नहीं, ये फिल्म शायद हमारी रिप्रेजेंट करेगी तो बेहतर रहेगी। तो मैंने उस पर ज्यादा कोई ध्यान दिया नहीं है, और फिर वो ऑस्कर में गई नहीं गई उसका मुझे कोई मलाल भी नहीं है, दुख भी नहीं है, लोगों तक पहुंची है, और अब इस बात से बड़ी खुशी होती है कि मैं हार्वर्ड में जा कभी गया हूँ तो वहाँ लोग कहते हैं कि हमने गांधी माय फादर देखी है, ऑक्सफोर्ड में दिखाई जा रही है, दुनिया में जब भी एटनबरा की गांधी दिखाई जाती है उसके साथ में इसको दिखाया जाता है, ये फिल्म स्कूलों में पढ़ाई जाती है, कम्युनिकेशन इंस्टीट्यूशन में है, कॉलेजेस में है। मुझे एक स्टूडेंट्स मिले थे अमेरिका में, उन्होंने कहा कि जब हम हिंदुस्तान जा रहे थे तो हमें दो फिल्में दिखाई गई थी, अटनबरा की गांधी और आपकी गांधी। तो जब आप ये सब देखते हैं सुनते हैं तो आप बहुत खुश हो जाते हैं। अब वो ऑस्कर जाती नहीं गई, वो उसकी वो बिल्कुल चर्चा बिल्कुल अलग है। चलिए, एक खुशी की बात मैं शेयर कर रहा हूँ आपसे कि पिछले साल 2 अक्टूबर को जब महात्मा गांधी की 150वीं जयंती दुनिया भर में मनाई गई, और मुझे जिनेवा से प्रकाश हिंदुजा ने फोन करके कहा कि लगभग दुनिया के 150 अखबारों ने उस पर सामग्री छापी थी, और उन सब में कहीं ना कहीं अधिकतर जगहों पर लोग गांधी माई फादर को याद कर रहे थे। कान, बर्लिन, वेनिस और उस समय जितने भी बड़े फेस्टिवल थे, मैं तो लंदन, पेरिस और न्यूयॉर्क, वाशिंगटन, जहां भी गया, और सिनेमा के जितने भी यहाँ की म्यूजियम ऑफ मॉडर्न आर्ट न्यूयॉर्क जो मोमा है, हर जगह गांधी माई फादर की गूंज मुझे सुनाई दी। ऐसा कोई भी सिनेमा का सीरियस नहीं मिला आदमी जो गांधी माई फादर को नहीं जानता था। मैं उस बात की ओर ध्यान दिलाना चाहता हूं कि आप में एक मास्टरी है, वो है मेलोड्रामा को एस्थेटिकल क्लासिक्स में बदल देने का। आमतौर पर एक्चुअल लोग मेलोड्रामा को बहुत खराब मानते हैं, जैसे गांधी माई फादर के दो सीन मैं सिर्फ आपको याद दिलाऊंगा। नागपुर में रेलगाड़ी रुकती है और जो हरिलाल है वो एक संतरा लेकर दौड़ता है, भीड़ गांधी और कस्तूरबा को घेर लेती है, और वो पागलों की तरह चिल्लाता है कि बापू के माँ के लिए, बा के लिए लोग नारे लगाओ। मैं रो पड़ा था उस सीन को देखकर। दूसरा जो सीन था, जब जेल में वो शराब के नशे में है और अपनी माँ से मिलने जाता, तो ये जो एक मेलोड्रामा में क्लासिकल एस्थेटिक्स में आप कैसे बदलते हैं? देखिए, अव्वल तो ये दोनों सीन का जिसने आपने जिक्र किया है, ये ऑलमोस्ट वर्बेटिम मैंने शूट किया है, ये बिल्कुल हुआ था। पहला जो सीन था जो आपने रेलवे स्टेशन का बताया, वो कटनी स्टेशन में हुआ था, और वहाँ हरिलाल गांधी ढूंढते हुए अपनी माँ को स्टेशन पर आए, क्योंकि उन्हें पता चला था कि वहाँ स्टेशन पर ट्रेन आएगी, तो वहाँ लोग तो नेचुरली गांधी जी के नारे लगा रहे थे, तो वो एक संतरा लेकर आया, तो आप समझ सकते हैं कितनी गरीबी में कहीं से हाथ जोड़कर वो संतरा अपनी माँ के लिए लेकर आया, और वो अपनी माँ को देना चाहता था, और वहाँ गांधी बैठे हुए हैं लेकिन वो गांधी जी की तरफ देखता भी नहीं है और अपनी माँ से ही बात करता है, और वो बिना देखे एक दूसरे से आंखों में कुछ संवाद होने लगते हैं धीरे धीरे, और कुछ एक तरफ लुक यहाँ होता है, लुक वहाँ होता है, और फिर उसके साथ में जब गांधी जी कहते हैं कि भाई यू नो तुम्हारे साथ क्यों नहीं आता, तो वो कहता है मैं सिर्फ अपनी माँ को मिलने आया हूँ, और जब वो इतना बड़ा झुंड है, सब चिल्ला रहे हैं महात्मा गांधी की जय, एक ही आवाज है, वो कह रहा है माता कस्तूरबा की जय। तो ये तो बिल्कुल वर्बेटिम था। कई बार हमारी जिंदगी ज्यादा मेलोड्रामेटिक होती है और उसको आपको टोन डाउन करना पड़ता है, तो आप तो समझे कि मैंने तो उसे टोन डाउन किया था। और जब वो जो सीन था कि आगा खान पैलेस में जब महात्मा गांधी जी और कस्तूरबा जी जो दो वहाँ जब कैद थे, हाउस अरेस्ट में थे, तो वो पूरी शराब की अवस्था में पूरा शराब पीकर वो अपनी माँ को मिलने जब आए थे, तो वो तो बहुत ही दर्दनाक, और जब अगर आप एक्चुअल जो रिसर्च में जब मैंने सब चीजें पढ़ी तो मैं भी फूट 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 कर रोता था, मैं बहुत रोया हूँ ये फिल्म बनाते वक्त, उससे पहले रिसर्च करते हुए बहुत बहुत रोया हूँ। तो ये बिल्कुल और दृश्य की याद दिलाऊं, जब वो बापू को गोली मार दी जाती है, रेडियो पर समाचार आता है और वो पान की शायद दुकान है गुमटी पर, और जब वो चाय की दुकान है, मेरे बापू मर गए, तो वो चाय वाला कहता है कि वो हम सबके बापू थे, तुम हटो जी, जी, एक कोने से उसको बेदखल कर देता है चाय वाला, क्या मार्मिक सीन, वहां भी टोन डाउन किया है। ग्रांट रोड में वो मरे पाए गए थे, और ग्रांट रोड मुंबई में विख्यात थे हम सब जानते हैं, तो आपने
बैलेंस कैसे मेंटेन किया, क्योंकि जगह जगह खतरे थे, गांधी राष्ट्रपिता हैं और बेटे की कहानी आप कह रहे हैं और इस तरह से कह रहे हैं। देखिए क्या था कि दो तीन चीजें इसमें ये थी कि पहले एक जो आपने मेलोड्रामा के बारे में कहा तो एक इमोशनल एस्थेटिक्स होते हैं, तो वो आपको जरा वो तो शायद आपके लिए बहुत जरूरी है कि वो आप किस तरीके से कम्युनिकेट करते हैं। जब मेलोड्रामा हद से ज्यादा होता है तो वो ट्रूथ को अफेक्ट करता है, तो आप अगर ट्रूथ की तरफ चलते हैं तो इमोशन जो अगर ट्रूथफुल होता है तो फिर वो मेलोड्रामा नहीं होता है। मेलोड्रामा तब होता है, मेलोड्रामा इज एन एब्सेंस ऑफ ट्रूथ। ओके, तो उसी लिए आपको तो वो आप बिल्कुल एक बारीकी से आप चलते हैं। जहां तक के जो जो गांधी माई फादर है उसमें सबसे पहली बात ये थी कि ये प्ले एंटी गांधी नहीं है, ये प्ले मैं बहुत इस बारे में बहुत क्लियर था कि इससे गांधी पर असर ना हो, जो गांधी, क्योंकि गांधी बहुत रेयर है। हरिलाल की कहानी एक बापू की कहानी है, ही हैड अ प्रॉब्लम विद द फादर नॉट विद द महात्मा, तो जो महात्मा है उस पर आँच ना है, मैं बहुत क्लियर था इसलिए, क्योंकि अगर गांधी को अगर मैंने डैमेज कर दिया तो फिर एक फिल्म चले ना चले मेरे लिए जिंदगी भर ये बहुत बड़ा घाव है जो मुझे लेकर चलना पड़ता, तो मैं बहुत क्लियर था कि वो तो होगा ही नहीं। और दूसरी बात होती है एस्थेटिक्स की। अभी मैं आपको बताऊं कि उसमें एक सीन है जिसका मैं जिक्र करूंगा कि हरिलाल एक प्रोस्टिट्यूट के पास जाता है, ठीक है, अब उसके बाद में वो उसे कहती है, जब हो गया है उसके बाद में वो कहती है कि वो कहता है कि मैं यहाँ बैठकर तुमसे कुछ बातें करना चाहता हूँ, तो कहती है धंधे का टाइम है बात क्या करूं, इट मींस कि अभी आप चले जाइए दूसरे लोग भी आएंगे। अब यही सीन मैं ग्राफिक तरीके से शूट कर सकता था कि क्या हो रहा है उनके साथ, लेकिन मेरे लिए ये डिसीजन मैंने ये लिया कि वो आदमी वहां गया है एक उसके पास वैश्या के पास, वो किसके लिए गया है, क्योंकि पूरी दुनिया उसकी तरफ बंद हो चुकी है, ही इज वेरी लोनली, तो उसकी लोनलीनेस वाज मोर इंपॉर्टेंट देन द ग्राफिक क्वालिटी ऑफ व्हाट ही डिड सेक्सुअली, यू नो। तो ये सारी चीजें कंटिन्यूसली ये फिल्म जब मैंने बनाई ये मेरे बिल्कुल जहन में थी कि कहीं भी महात्मा पर जो है, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि ये फिल्म के जरिए आप महात्मा को अटैक करें या महात्मा की जो छवि है उस पर आप जो है उसके क्वेश्चन करें, क्योंकि वो मेरे हिसाब से मेरे लिए वो नॉन नेगोशिएबल है। देखिए ये गांधी माई फादर इतनी अद्भुत और ब्रिलियंट फिल्म है कि हम 3-4 घंटे इसी पर बातचीत कर सकते हैं, लेकिन मैं फिर यहाँ से शिफ्ट करूंगा दूसरी फिल्म की ओर। आपने देख तमाशा देख बनाई सतीश कौशिक और कई थिएटर के लोगों को लेकर, और शफात ने उसको लिखा, और मुझे ये सौभाग्य प्राप्त हुआ था कि आपने फिल्म से पहले वो पूरी स्क्रिप्ट मुझे सुनाई थी, और कई जगह आप सुनाते थे और कई जगह हम लोग घूमते थे जैसे जागरण फिल्म फेस्टिवल के दौरान। और सब देख तमाशा देख एक अलग पिच की फिल्म है, एक अलग फिल्म है जो आज के माहौल में बहुत जरूरी फिल्म है। आपने प्रेम कहानी के माध्यम से समाज में फैल रही नफरत और हिंसा और उसमें इंटेलेक्चुअल की भूमिका, मैं भूल नहीं सकता सतीश आलेकर उस रोल में है, इंटेलेक्चुअल है, वो मशीन हटा देते हैं और बाहर उन मदद के लिए एक आदमी आया है जिसके पीछे खूनी हत्यारे पड़े हैं और मार दिया जाता है वो, और खून बहता हुआ दरवाजे के भीतर से जाता है। ये अद्भुत सीन है, मतलब मैंने तो इस तरह का सीन वर्ल्ड सिनेमा में भी बहुत कम ही देखा है। तो फिर भाई थोड़ा सा देख तमाशा देख और उस पर्टिकुलर सीन के बारे में बताइए कि आपने कहा कि हमारा इंटेलेक्चुअल बहरा हो चुका है। देखिए वो फिल्म ये थी कि एक रियल इंसिडेंट पर आधारित थी, और जब मैंने वो इंसिडेंट जब सुना, एक हमारे पुलिस कमिश्नर थे तो उन्होंने मुझे, सतीश साहनी साहब, तो वो उन्होंने मुझे बताया कि जब उनकी पहली पोस्टिंग हुई थी शोलापुर में तो ये इंसिडेंट हुआ था उनके साथ, तो मेरे साथ बहुत एक दो साल मेरे साथ वो रहा, और फिर मेरी बात हुई शफात खान से, क्योंकि मैं समझता हूँ कि शफात खान हिंदुस्तान के नहीं शायद दुनिया के बेहतरीन प्ले राइट्स में से, और उन्होंने जितना भी काम किया है वो आउटस्टैंडिंग है, तो मुझे उनकी राइटिंग बहुत पसंद थी और मुझे इंसान तो खैर बहुत ही पसंद है, तो मैंने उनसे बात की और उनसे कहा कि ये सब्जेक्ट है इस पर हम काम करते हैं, तो फिर उन्होंने काम करना शुरू किया। तो वो जो रियल इंसिडेंट था, तो हमने सोचा कि इसको एक हम सैटायर के तरीके से बनाते हैं, सोशल पॉलिटिकल सैटायर, तो सोशल पॉलिटिकल सैटायर के बीच में हमने ये फिल्म बनाई। अभी जो इंसिडेंट जो आपने कहा है या जो सीन था, तो एक कैरेक्टर है जो हिस्टोरियन है, तो हिस्टोरियन को अब ये कहा जा रहा है कि ये हिस्ट्री आप बदलिए, और वो हिस्ट्री तो है बदल नहीं सकता है, तो वो कहता है आप इतिहास कैसे बदल सकते हैं, तो वो क्या है कि उन्हें सुनने में प्रॉब्लम रहती थी, तो वो उनके कान में अपना, उनको वो था हियरिंग प्रॉब्लम होता है,
तो एक ये इंसिडेंट ये है कि उनका साथी एक स्टूडेंट है जो रात तक उनके साथ में काम कर रहा था, तो वो उससे कहते हैं कि भाई तू रात में बाहर दंगे हो रहे हैं तो बाहर नहीं जा। तो कहता है नहीं, मेरी माँ जो है वो सोएगी नहीं जब तक मैं आऊंगा नहीं, और मेरे साथ खाना नहीं, मुझे खाना नहीं खिलाएगी तब तक मेरी माँ सोती नहीं है, मैं चला जाऊंगा। तो कहता है ठीक है तू चला जा। अब वो जब घर से निकलता है तो दरवाजा बंद होता है, तो ये अपनी किताब पढ़ने के लिए वो बाहर का माहौल वो जो है सुनना नहीं चाहते थे, वो अपनी मशीन निकाल के नीचे रख देते हैं हियरिंग एड, और बाहर जो है दंगे दंगाई उसके पीछे लगते हैं, मारते हैं पीटते हैं, वो चीख रहा है चिल्ला रहा है, लेकिन अब उसकी आवाज इन तक पहुंच नहीं रही है क्योंकि इनके पास मशीन नहीं है। तो ये बहुत लेवल पर काम करता है, मेटाफर्स लेवल पे बहुत काम करता है कि एक इंटेलेक्चुअल भी अपने हिसाब से आफ्टर सम टाइम वो हेल्पलेस है, कर नहीं सकता है कुछ उसके बारे में, ठीक है। और वो एक ही काम कर सकता है, या हम एक काम कर सकते हैं कि हम अपनी जो सच्चाई बाहर है उसे हम ना सुने ना देखें, लेकिन फिर भी वो सच्चाई खून के जरिए आपके पैरों तक आएगी ही आएगी, आपके आप उसे उस सच्चाई से भाग नहीं सकते हैं, और आप भागेंगे तो भी वो आपको अपनी खून में लपेट लेगी जो आपके इर्द गिर्द हो रहा है। तो ये वो सीन का मकसद था। और कई बार फिल्मकार और सिनेमा आने वाले दिनों की आहटों को समझते हैं, जैसे आपने उसमें मीडिया पर बड़ा व्यंग किया है, एक अखबार है, अखबार का है, और जिस तरह से उसकी नौकरी पर खतरे आते हैं, आप देखिए कि इस समय में, इस समय लगभग 2000 पत्रकार नौकरी से निकाले जा चुके हैं देश में, और आज हालत इस देश में हुई है। मैं फिर एक सीन की ओर उसमें ध्यान दिलाऊंगा जो सतीश कौशिक एक लंबी स्पीच देता है, वो मोनोलॉग है उसका, और वो अद्भुत है, मतलब। और एक और है जो सुधीर शर्मा, शायद मैं भूल नहीं रहा हूँ, तो मौलाना का रोल, हाँ, 72 का की स्पीच है, सुधीर पांडे है, और एक सतीश कौशिक, ये दोनों के जो मोनोलॉग है वो कमाल के। आपको ये सब आइडियाज कहाँ से आ जाते हैं अचानक? एक तो मीडिया पर आप बताइए थोड़ा बहुत, और दूसरा ये मोनोलॉग है। ये कमाल तो शफात खान का है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि एब्जर्ड को एक्सेसिबल का कोई बनाता है, क्योंकि एब्जर्ड और एब्स्ट्रैक्ट को एक्सेसिबल बनाना बहुत मुश्किल है, बट ये अपना कमाल है इनका, अपना शफात खान का। और एक जो सुधीर पांडे ने जो स्पीच देता है वो एक मौलाना है, एंड बहुत ही एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ मौलाना है, तो वो जो है वो एक रियल मौलाना है, जो आप अगर अपना व्हाट्सएप करेंगे, अपने सॉरी गूगल करेंगे, और अपना अगर आप यूट्यूब पर देखेंगे तो यूट्यूब पर ये मौलाना है, ओके? अच्छा, तो ये, हाँ, तो ये बिल्कुल, इसकी भी जो जो शब्द है वो समझ लीजिए कि ज्यादातर वर्बेटिव हमने वहां से लिया था उसको, तो वहां से इंस्पायर होकर हमने ये किया था। जहां तक ये मीडिया का सवाल है, तो चूंकि मैं, मेरे बहुत सारे दोस्त मीडिया में रह चुके हैं, खास करके जो पुराने जो थे, और क्योंकि मैं पहले जब भी अखबार खुलते थे तो पहले मैं एडिटोरियल्स ही पढ़ता था, तो ये बचपन से चलता आ रहा है कि मैं एडिटोरियल्स ज्यादा पढ़ता था, और मुझे लगता था कि जो न्यूज़पेपर जो है वो हमारी आवाज है, और जो न्यूज़पेपर जिसे हम कहते हैं लीडर्स कमेंट, वो एडिटर का जो जो अपना सेक्शन था, कि अखबार वाला जो है ये हमारी बात बोलता है, खास करके मिडिल क्लास की। और फिर धीरे धीरे जब हमने देखा कि ये जब मीडिया चेंज होने लगा, कि जब एडिटर से ज्यादा अखबार जो है वो अब मालिक का होने लगा, पहले ये था कि कोई मालिक एडिटर से कह नहीं पाता था, वो उसके कैबिन में भी नहीं जा सकता था, आज ये है कि अखबार वाला जो एडिटर है ज्यादा करके वो ये देखता है कि भाई अपना सारी एडिटोरियल चीजें जो है वो अपना आपके मालिक बोलते हैं, यहाँ तक कि मालिक अब ग्रुप एडिटर भी बन चुके हैं। तो ये सब जो एब्सर्डिटी जो हो रही है, और एब्सर्डिटी के साथ साथ जो नई रियलिटी है कि आपने जो है एक एक बहुत इम्पोर्टेंट मीडिया, जिसे आप फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी कहते हैं, वो उसका कैसे पतन होते जा रहा है, और साथ साथ वो किस तरीके से उनका जो हम तमाशा देख रहे हैं, तो मेरे इस पूरे तमाशे में मैं समझता हूँ कि मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है, कि कहाँ एक बड़ा लेफ्टिस्ट हुआ करता था, आइडियलिस्ट हुआ करता था, और जैसे धीरे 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 उसे लगा कि भाई अब जो है नए दौर के अंदर जो चलता है, यानी कि जो टीआरपी है या जो नंबर्स हैं, अब नंबर्स डिसाइड करेंगे कि आपके संस्कार क्या है, संस्कार नहीं डिसाइड करेंगे, आप संस्कार, यू आर नो मोर द लीडर ऑफ आइडियाज, यू आर द फॉलोअर ऑफ अ क्राउड। तो ये जब पूरा जो जो माहौल जो चेंज हुआ है, कि मुझे लगता है मेरे नंबर्स हैं, नंबर्स आर इम्पोर्टेंट, वैल्यूज आर नॉट इम्पोर्टेंट, तो वो चीज हमने इसमें दिखाई। जब उसका आखिरी सीन भी मैं नहीं भूल पाता, जब उन दोनों को, प्रेमी प्रेमियों को पर गोली चलती है और एक समुद्र किनारा है कहीं का, और वो जो सतीश को
कौशिक है, जो सेठ है, उसके बड़े बड़े पोस्टर के टुकड़े बिखरे हुए पड़े हुए हैं और वहां पर फिल्म फ्रीज एक तरह से, और फिल्म एक मैसेज देती है। मैसेज ये देती है कि यदि एडमिनिस्ट्रेशन चाहे, यदि स्टेट चाहे, तो 24 घंटे में कंट्रोल कर सकता है। ये जो आपकी फिल्म, ये अद्भुत चीज है फिरोज भाई। चलिए हम थोड़ा सा और आगे शिफ्ट करते हैं, सिनेमा की बात चलती है तो सीरियल पर। आपका एक ब्रिलियंट सीरियल बना था, मैं कुछ भी कर सकती हूँ, और वो सीरियल की शूटिंग देखने भी मैं गया था, आपने मुझे बुलाया था बॉम्बे स्टूडियो में, मुझे याद है। और उस सीरियल ने कमाल कर दिया। आज जो पूरे देश में हम हेल्थ इश्यूज से डिबेट कर रहे हैं, लड़ रहे हैं, पूरा देश तबाह है एक तरह से इशू को लेकर, आपने उतने साल पहले, लगभग 4 साल पहले या 5 साल पहले की बात है वो, 1962016 में मैं उस शूटिंग में गया था, और बाद में थोड़ा सा उसकी कहानी बताइए कि उसका क्या एक इम्पैक्ट हुआ, ताकि रेडियो स्टेशन में भी बहुत सारी भाषाओं में उसको ब्रॉडकास्ट किया गया और दूरदर्शन ने उसको टेलीकास्ट किया था, वो कैसा रहा? देखिए, वो ऐसा है कि मैं कभी टेलीविजन नहीं करना चाहता था। एक तरह से मुझे टेलीविजन देखकर बहुत गुस्सा आता था, जिस तरीके से जो चीजें आप दिखाते हैं टेलीविजन पर, खास करके ये एक मैं समझता हूँ इट्स अ ट्रेजिक थिंग कि जब आपको आजादी मिली टेलीविजन के लिए, उससे पहले सिर्फ दूरदर्शन में आप टेलीविजन करते थे, अपना सीरियल हुआ करते थे, जब आपको आजादी मिली तो आपने आजादी से जो सोशल इश्यूज हैं या जो टेलीविजन से आप समाज में बदलाव भी ला सकते थे या सोच बदल सकते थे, वो बदलने की जगह आपने उसको जितना बैकवर्ड कर सकते थे आप सोच को, वो आप टेलीविजन पर लेकर आए थे। तो मुझे खास करके जिस तरीके से महिलाओं को प्रोजेक्ट किया जाता था टेलीविजन पर, उसे देखकर मुझमें एक किस्म का रोज गुस्सा आता था। तो मैं कभी टेलीविजन करना ही नहीं चाहता था। बहुत सारे लोग मेरे पास आते थे, मैंने कभी टेलीविजन करना ही नहीं, क्योंकि क्या करूं मैं ये सब देखकर, वैसे भी मुझे उससे कोई वो नहीं था। लेकिन जब ये पॉपुलेशन फाउंडेशन ऑफ इंडिया, ये एक NGO है और वहाँ की जो हेड है पूनम मुथरेजा जी, तो उन्होंने मुझे कहा कि नहीं, हम टेलीविजन के जरिए सोशल जो है इश्यूज लाना चाहते हैं, खास करके फैमिली प्लानिंग के इश्यूज को लाना चाहते हैं। तो मुझे लगा कि ये कैसे होगा। तो उस जमाने में मृणाल पांडे जी थी वहाँ की हेड चेयरमैन, प्रसार भारती की, तो वो, और फिर इन लोगों ने कहा नहीं आप कोशिश तो करें, और मुझे फिर लगा कि नहीं ये मुनासिब है कि मैं शायद इस मीडियम को लेकर अगर कोई सामाजिक सोच अगर उसमें आती है, और अगर शायद पॉपुलेशन फाउंडेशन इंडिया क्योंकि एक बहुत ही क्या कहिए कमिटेड ऑर्गेनाइजेशन है, तो वहां से कोई इंटरफेरेंस तो नहीं होगा। हालांकि उनका ये था कि कहां तक ये मैसेज हम पहुंचा सके फैमिली प्लानिंग को लेकर, तो मुझे लगा कि बड़ा चैलेंज होगा करने के लिए, और जो चल रहा है उससे बिल्कुल हम अलग करें। तो प्रोटैगनिस्ट तो मैंने रखा एक औरत को, क्योंकि टेलीविजन के अंदर हमने देखा है कि मोस्ट ऑफ द प्रोटैगनिस्ट आर वुमेन, तो जायका तो टेलीविजन का था, लेकिन उसके अंदर जो चीजें हम ले आए हैं वो मैं समझता हूँ कि मेरे लिए तो मेरी जिंदगी में मैं कुछ भी कर सकती हूँ से बहुत बदलाव आया है। और हमने जो ये टेलीविजन प्रोग्राम जब किया तब बहुत सारी सवाल थे कि कैसे होगा, चलेगा नहीं चलेगा, लेकिन इसे 13 languages में जो है उसको ट्रांसलेट किया गया है और ये मल्टीपल टाइम्स दिखाया जाता है, 262 रेडियो स्टेशंस पर ये आया है, और पहली बार लोगों को, और ये रिसर्च हो रही है इसके ऊपर, कोई PhD कर रहा है उसके ऊपर कि कैसे आप एक टेलीविजन प्रोग्राम को लेकर, एक रेगुलर धारावाहिक को लेकर, कैसे आप समाज में जो उसकी सोच है वो आप बदलने में कामयाब हो सकते हैं, कुछ हद तक, ज्यादा नहीं बट कुछ हद तक वो कर सकते हैं, जिसे आप बिहेवियर चेंज कहते हैं, वो ये देखकर इस टेलीविजन सीरियल के जरिए हुआ है। और मेरे लिए तो मेरी समझ लीजिए कि मेरी दूसरी जिंदगी, अब मैं कुछ भी कर सकती हूँ। वो अद्भुत सीरियल था और उसको मैं भूल नहीं रहा हूँ तो श्रद्धा ने लिखा था। आप अपने नाटकों और सिनेमा में लेखकों की बड़ी इज्जत करते हैं फिरोज भाई, मुंबई साथ है, मुंबई बदनाम है लेखकों की ऐसी तैसी करने के लिए, और जमकर साथ बहुत अच्छा व्यवहार नहीं होता, लेकिन आपने शुरू से अंत तक मैं देख रहा हूँ कि लेखकों का बहुत आपने आप सम्मान किया। चलिए अब हम यहाँ से फिर नाटकों की दुनिया की ओर लौटते हैं और थोड़ी सी चर्चा मैं दो नाटकों की करना चाहूंगा बारी बारी। आपने किरण खेर और अनुपम खेर को लेकर सालगिरह किया था, सालगिरह कुछ अपने अनुभव बताएं। सालगिरह
अनुपम खेर और किरण खेर को लेकर जो किया था। जी हाँ जी हाँ, तो वो ऐसे था कि अपना अनुपम खेर मुझे कई बार मिला करते थे शबाना आजमी के घर पर कुछ पार्टीज में। मेरी ज्यादा उनसे कोई पहचान थी नहीं, हम जानते थे एक दूसरे को, पहचान तो नहीं थी। तो वो अपनी अपने करियर की चोटी पर थे उस वक्त, और उस वक्त उन्होंने मुझसे कहा कि मुझे प्ले करना है। तो मैं जरा थोड़ा वो हो गया कि आज जो आदमी अपनी जो है शिखर पर है और फिर भी वो प्ले करना चाहता है, तो मुझे ऐसा लगा कि अनुपम खेर में अपने आप को री इन्वेंट करने की एक वो है, बहुत जिज्ञासा है। वो एक जगह पे स्थिर नहीं रह सकते, वो चाहते हैं कि मैं अपने आप को चैलेंज करूं। तो मुझे, मैंने 2-3 महीने टालता रहा देखने के लिए कि सीरियस है कि नहीं, क्योंकि कई बार लोग बोलते हैं फिर बाद में निकल जाते हैं। तो फिर 2-3 बार जो है मुलाकात हुई, उसके बाद मुझे लगा नहीं ये बहुत सीरियस है। तो फिर एक मेरे पास प्ले था, उसका मैंने अडेप्टेशन करवाया जावेद सिद्दीकी साहब से, और फिर जो है अनुपम खेर से शुरुआत हुई। पहले कोई और उसमें सिर्फ अनुपम खेर थे और दूसरी हीरोइन थी, लेकिन मैं जाया करता था घर पर मिलने के लिए। तो एक बार किरण ने कहा कि मैं क्यों ना करूँ, तो मैंने कहा अगर आप करेंगी तो बहुत अच्छा है। और मुझे लगा कि अगर अनुपम खेर किरण साथ में करेंगे तो ये होगा कि अनुपम खेर टाइम पर आएगा भी रिहर्सल के लिए, क्योंकि किरण जो है बहुत डिसिप्लिन है एंड शी इज वेरी कॉन्शियस। और मैंने कहा मजाक में, चलो ठीक है, एक एक्टर का मुझे रूम कम पड़ेगा, एक ही रूम में दोनों भी रह जाएंगे तो एक रूम भी मेरा कम हो जाएगा जब ट्रैवल करते हैं। तो और तो फिर तो उसी से वही हमारी शुरुआत हुई साथ में। और मुझे दोनों के साथ में काम करते हुए बहुत मजा आया, खास करके किरण जो है वो वाकई बहुत फोकस्ड है और एंड शी इज अ वेरी वंडरफुल पर्सन टू वर्क विद, बिकॉज वो जो है ना बहुत ऑब्जेक्टिव है अपने काम से और दूसरों के काम से भी। तो बड़ा मजा आता है उनके साथ में, मुझे बहुत मजा आता था बातें करना उसके साथ में। अनुपम खेर क्या इसी प्रोसेस का एक्सटेंशन था, अनुपम खेर की बायोग्राफिकल जो प्ले है कुछ भी हो सकता है, मैं कुछ भी अपना कुछ भी हो सकता है। हाँ, वो जो अनुपम खेर का था, क्योंकि उसका ओपनिंग शो जो दिल्ली में हुआ था कमानी में, वो मैंने देखा था, उम्दा प्रोडक्शन था। तो क्या उसी सिलसिले को आगे बढ़ाया आपने? हाँ, वो अपना कुछ भी हो सकता है जो प्ले है, वो ऐसे था कि अनुपम खेर पहले अपने आप करना चाहते थे, एक काइंड ऑफ अ स्टैंड अप कॉमेडी शो टाइप का करना चाहते थे। जी जी, तो मेरे से बात कर रहे थे, तो मैंने बात करते करते मुझे लगा कि अनुपम ऐसा नहीं है, इसको अलग करना चाहिए। और फिर मैंने पहले टाइटल दिया कुछ भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है टाइटल के बाद में फिर मैंने ये सोचा कि अनुपम खेर की जिंदगी जो है ना, मैंने कहा दिस शुड नॉट बी अबाउट एज मच अबाउट योर सक्सेस, इट शुड बी मोर अबाउट योर फेलियर, क्योंकि आदमी फेलियर से सीखता है। सक्सेस से आप में अहम आता है, आप में एरोगेंस आती है, लेकिन फेलियर से आपको एजुकेशन मिलती है। तो मैंने कहा कि लोगों का आइडेंटिफिकेशन आपके फेलियर से होगा, ये नहीं कि मैं इतना बड़ा एक्टर बन गया, स्टार बन गया। तो उसकी जो फेलियर की जर्नी थी वो मैंने ली है उसमें, और मैंने उसको एक कैप्शन भी दिया था कि ही विल डू एनीथिंग टू सक्सीड इवन फेल। तो ये फेलियर की कहानी है, सक्सेस की कहानी नहीं है, और इसीलिए ऑडियंस उसके साथ में जुड़ी रहती है। और उसमें जो है, और वो भी एक ऐसे मकाम पे अनुपम खेर कर रहे थे कि जब अनुपम खेर एक ऐसे अपने जिंदगी में एक ऐसे दौर से गुजर रहे थे जब ऐसे लगता था उनको कि हर तरीके से वो नाकामयाब हो गए हैं। तो एक आदमी इतना सक्सेसफुल आदमी, और फिर उसका जो है शो था वो फ्लॉप हो गया था, कौन बनेगा 100 करोड़पति, पता नहीं 10 करोड़पति समथिंग लग जाए, फिर उनकी फिल्म थी वो फ्लॉप हो गई, और ऐसा लगता था कि ही इज नो मोर रेलेवेंट। तो वो खुद जो है उन्हें लगा कि अब मुझे वापस आने के लिए ही डिसाइडेड गो बैक टू हिज रूट्स। एंड जब एक्टर उस हाल में होता है वो मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि फिर उसमें एक किस्म की भूख होती है। तो जब एक स्टार अपने टॉप पर हो और जब वो बहुत नीचे हो, बहुत ही अपना जो है तकलीफ में हो, वो बहुत अच्छा टाइम है उसके साथ में काम करने का। एक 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 मुझे घटना याद है कि आपने एक अंग्रेजी में प्ले किया था और आपने मुझे देखने के लिए इंडिया हेरिटेज सेंटर बुलाया और कहा कि अजीत भाई, अजीत साहब, ऐसा कहा आपने कि इसको बहुत एक्सपेक्टेशन रखना है, से बस खाओ पियो मौज करो और देखो डिनर विद फ्रेंड्स, जिसका चोपड़ा ने किया था, और बहुत ही जॉयफुल प्ले था, लेकिन मुझे तो बहुत वाकई बहुत अच्छा लगा। हालांकि वो एक किस्म का प्ले कहा जा सकता है, तो आप कभी कभी बीच में इस तरह के भी काम कर लेते हैं। थोड़ी तफरी भी होनी चाहिए। लेकिन डिनर विद फ्रेंड्स बहुत मीनिंगफुल प्ले है, वो पुलित्ज़र प्राइज विनिंग प्ले है, लेकिन वो है कि वो एक जिस फॉर्मेट में किया है वो, उसमें आपको लगता है कि आप जो हंसते हैं उसमें, वो आइडेंटिफिकेशन जब आपका होता है उन सिचुएशन से,
और ये प्ले एक्चुअली यस आपको ऊपर के स्तर पर जो है आपको लगता होगा कि ये बहुत ही जो है हल्का फुल्का प्ले है, लेकिन अगर आप उसकी गहराई में जाएं तो उसके अंदर बहुत सारी चीजें तो ऐसी हैं जो आपको बताती है, खास करके जो शादियों को मैरिजेस को लेकर, एंड पर्टिकुलर अर्बन मॉडर्न मैरिजेस, तो ये अर्बन मॉडर्न मैरिज पे बहुत बड़ी कॉमेंट्री है देना विद समस्या। फिरोज साहब, मैं मुगले आजम पर लास्ट में आऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं रौनक और जस्सी पर थोड़ा बात करना चाहता हूँ, क्योंकि मुंबई में वहां भी मैंने वो प्ले देखा था वामन केंद्रे और कई दोस्तों के साथ, और आपने वो प्ले किया था, और आप एक एक समय में, फिर मैं कहूंगा कि जिस समय में, और वो भी रोमियो और जूलियट का, आपने पंजाबी में जिस तरह से पंजाबी फ्लेवर के साथ एक म्यूजिकल म्यूजिकल शो किया था, बहुत सारे लोगों ने उसकी तारीफ भी की थी, और बहुत सारे लोगों ने मुगले आजम से उसकी तुलना करते हुए ये भी कहा कि ये वैसा नहीं है जैसा कि मुगले आजम था। लेकिन मेरे लिए वो प्ले इसलिए महत्वपूर्ण है कि जिस समाज में इतनी वायलेंस है, इतने लोग मारे जा रहे हैं, वहां एक लव स्टोरी लेकर आप आ रहे हैं, और एक लव स्टोरी, और वो भी उसको पंजाब में उसको केंद्रित कर रहे हैं। तो रौनक और जस्सी फिर बाद में दिल्ली में भी हुआ, जगह जगह भी हुआ, कुछ उसके बारे में बताइए, रौनक और जस्सी की का कॉन्सेप्ट क्या आपके दिमाग में? देखिए, ये इसमें दो तीन चीजें थी। एक तो ये था कि मैं अपना मुगले आजम के बाद में एक बिल्कुल ही अलग रास्ते पर जाना चाहता था, क्योंकि मुगले आजम एक बहुत बड़ा म्यूजिकल ग्रैंड प्रोडक्शन था, और जो भी प्रोडक्शन होता है वो अब उसका जो सब्जेक्ट है, थीम है, उसके हिसाब से होता है। तो वो था अपना एक मुगल डिनेस्टी का, तो नेचुरली उसका स्केल अलग था। रौनक एंड जस्सी एक छोटी सी इलाके की कहानी है, और रोमियो और जूलियट है। तो दो तीन चीजें मैं उसमें करना चाहता था। एक तो ये था कि मैं अपने वर्स में करना चाहता था, वर्स, क्योंकि वर्स ही एक्चुअली ओरिजिनल जबान है थिएटर की। थिएटर शुरुआत वर्स में ही हुआ, ठीक है, तो वर्स उसकी ओरिजिनल जबान है, और वर्स में हम करते नहीं है प्ले, क्योंकि डर लगता है लोगों को कि भाई ये लोग सो जाएंगे, क्या है मतलब वर्स कैसे सुनेगा, तो लोग घबराते हैं करने के लिए, लगता है कि ये चलेगा नहीं। दूसरी बात ये थी कि मैं इस प्ले के जरिए नफरत के खिलाफ बात करना चाहता था, क्योंकि ये प्ले इज एंटी हेट, ये नफरत के खिलाफ, क्योंकि जो हमारे इर्द गिर्द जो है, जो चल रहा है और बहुत चल रहा है, कि हमने नफरत जो है ये एक नई मानसिकता बन गई है, और लोग अब नफरत का उत्सव बनाने लगे। तो जो समाज नफरत का उत्सव बनाता है उसमें कहीं ना कहीं बीमारी आ गई है, एक सिकनेस आ गई है, कि हम जब देखते हैं लोगों का दुख, अभी हमको दुख नहीं लगता है, वो जब तक जो है मेरी आइडियोलॉजी में अगर नहीं बैठता है तो वो दुख नहीं है। मेरी आइडियोलॉजी को दुख लगता है तो मुझे दुख लगेगा, लेकिन अगर मेरी आइडियोलॉजी के बाहर जो है वो दुख दुख ही नहीं है, वो ठीक है, वो उसको जायज माना गया है, कि हमने जो है इस चीज को जायज बना दिया है। तो ये चीजें मेरे लिए बहुत, और दूसरी चीज थी कि मैं जस्सी के जरिए आंखों से ये प्ले देखना चाहता था। एक तरीके से ये जस्सी की कहानी है। जस्सी कहती है कि मैं इस नफरत को खत्म करना चाहती हूँ, ये कब तक चलेगा, यू आर वेरी स्ट्रॉन्ग वुमेन्स वॉइस। तो मैं समझता हूँ कि मैं कुछ भी कर सकती हूँ, करते करते मुझमें जरा थोड़ा ये भी जो है काफी मैं इंस्ट्रक्ट होने लगा था उससे, कि और मैं ये भी मानता हूँ कि आज का ये जो है, ये जो सेंचुरी है, दैट डज बिलोंग टू वुमेन, एंड आई फाइंड द वुमेन वॉइस मच स्ट्रॉन्गर, आई फाइंड वुमेन कैरेक्टर्स वेरी स्ट्रॉन्ग, और मेरी जिंदगी में भी आई हैव बीन ह्यूजली इंस्ट्रक्टेड बाय वेरी स्ट्रॉन्ग वुमेन इन माई लाइफ। तो इसलिए मैं जस्सी की जो है आवाज से मैं ये प्ले जो है करना चाहता था, और इसीलिए फिर ये हमने प्ले किया। और मैं जानता था कि लोग इसको कंपेयर भी करेंगे, मुगले आजम नहीं है, ये नहीं है, लेकिन ये मुगले आजम अगर है तो फिर मैं क्यों अपने आप को रिपीट करूं। बात यही थी कि मैं अपने आप को कभी रिपीट नहीं करना चाहता, मैं बिल्कुल अलग करना चाहता हूँ। इसीलिए ये प्ले जो है ये बिल्कुल मुगले आजम से अलग है और होना भी चाहिए, और अगर मैंने अपने आप को रिपीट करना शुरू कर दिया तो मेरी मौत हो जाएगी, क्रिएटिवली मेरी मौत हो जाएगी, क्योंकि उसके आगे मैं क्या करूंगा, क्योंकि फिर मैं जो है सक्सेस के पीछे भागता रहूंगा, एंड वो सक्सेस टिकेगी भी नहीं, क्योंकि मुगले आजम जिंदगी में एक बार बनता है। अब मुझे मुगले आजम से जो है अपने आप को दूर करना पड़ेगा, तो उसे पीछे रखकर, लेकिन मैं जानता था कि मुगले आजम से पहले किसी की कोई एक्सपेक्टेशन नहीं थी, लेकिन इसमें लोगों की एक्सपेक्टेशन थी, और फिर जो है मैंने ये प्ले अपना जो किया। और अच्छी बात ये हुई कि जब ये प्ले जो किया अपना रौनक एंड जस्सी, उसमें जो जस्सी थी वो ऑलरेडी मेरे साथ उसने काम किया हुआ था मुगले आजम में, शी इज अनदर नारकिन, और कहीं ना कहीं यही जहन में था कि मैं इसे लूँ। जब भी लिखा जा रहा था
तो वो है नेहा सरगप, बहुत ही गैर मामूली एक्ट्रेस है, टेलीविजन पे भी उसने बहुत काम किया, लेकिन मोहले आजम और इसमें उसमें बहुत अच्छा काम किया है। और यही नहीं, इसके साथ साथ इसमें क्योंकि हमेशा दो लड़कियां होती है, जो दो लड़कियां हैं, दूसरी लड़की है स्वाति भट्ट, वो भी बहुत अच्छी है, तो दोनों ने मिलकर ये बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया। उसके साथ साथ दूसरे जो एक्टर्स भी हैं इसके, चाहे वो रौनक हो और उसके दोस्त हैं, वो सब बहुत अच्छी टीम मुझे मिल गई रौनक एंड जस्सी में। और इसके अगेन इस प्ले का जो हीरो है वो है इसका राइटर, वो है इकबाल राज। उसने जो लिखी है, मैं समझता हूँ कि ओरिजिनल राइटिंग हिंदुस्तान के अंदर आप जब उसका इतिहास लिखा जाएगा तो इसमें इस प्ले की भी तारीफ होगी। फिरोज भाई, ये दोनों प्ले आपका एक तरह से पैराडाइम शिफ्ट है, सेंस में कि इससे पहले आपने सिनेमा के एक्टर्स को लेकर प्लेज किए हैं और आप पर बहुत सारे क्रिटिक्स ने नहीं, नहीं, मैं करेक्ट करना चाहता हूँ, मैंने थिएटर एक्टर्स थे जो सिनेमा में गए हैं भले ही वो सिनेमा के लोग हैं, कोई बात नहीं, और आप एक परफेक्शनिस्ट हैं, मतलब आप उनसे उतना काम करा लेते हैं। मुगले आजम और रौनक और जस्सी में एक बड़ा काम ये आपने किया कि आपने बहुत सारे गुमनाम हो चुके एक्टर्स को नया जीवन दिया, बहुत सारे एनएसटीएन है, 16 एनएसटीएन है और बहुत सारे एक्टर्स है उसमें। खैर, हम यहाँ से शिफ्ट करते हैं फिर अब अपने इस मुगले आजम पर। मुगले आजम कमाल का प्ले, मैंने आपके साथ जमशेद जी टाटा वाले ऑडिटोरियम में उसको देखा था, फिर जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में देखा था। मुगले आजम की दो बड़ी विशेषताएं मैं बता दूं जो मुझे याद रह गई और दो तीन सीन्स जो उसके थे। सबसे बड़ी विशेषता कि मुगले आजम देखते हुए मुगले आजम फिल्म की याद नहीं आती, इट्स द ग्रेट सक्सेस एंड आई सैल्यूट टू यू फिरोज भाई, कि ये बहुत मुश्किल था, ये काम आपने कैसे किया। और उसमें एक कि ये जो आपका प्ले है इसमें जो वीमेन कैरेक्टर्स हैं जितने की जितने, वो सबसे ज्यादा पावरफुल होकर वो उभरी हैं आगे। कि जैसे कि अकबर सलीम चिश्ती की दरगाह पर जाता है अपने बेटा के लिए, वारिस के लिए, और सलीम चिश्ती का वो बैकग्राउंड गूंज रही है, अद्भुत अद्भुत म्यूजिक था वो, उसमें सूरज की तपिश दर्शकों तक पहुंचती है। यदि अनारकली और सलीम प्रेम करते हैं चांदनी रात में, तो चंद्रमा की शीतलता दर्शकों तक पहुंचती है। मैंने इंडियन थिएटर फर्स्ट टाइम इट हैपेंड कि जो टेक्नोलॉजी है उस टेक्नोलॉजी ने कंटेंट को कहीं से वो बाधा नहीं बनी, वो कंटेंट को और उभारा टेक्नोलॉजी। हमारे यहाँ तामझाम और ये सब बहुत सारे और लोगों ने भी भव्य प्ले किए, फीलिंग नहीं जनरेट हुई। तो मैं तो आपको और सारे देश की ओर से कि ये पहली बार इंडिया में ब्रॉडवे म्यूजिक घटित हुआ और हम गर्व के साथ कह सकते हैं प्राउडली कि इंडियंस कैन डू इट। तो मुगले आजम कैसे शुरुआत, याद है 2014 में जब हम पिकिडली होटल में लखनऊ में थे जागरण फिल्म फेस्टिवल में, तब आप इस बात को लेकर बहुत बेचैन थे कि मुझे एक म्यूजिकल इंटरनेशनल लेवल का उस स्तर का करना है और वो नहीं, आप मुगले आजम के रूप में आई सडनली। ये यहां से इस जर्नी को हम आगे बढ़ाते हैं फिरोज भाई। देखिए ऐसा है कि मैं मुगले आजम ये था कि मैं ज्यादा इसको संक्षेप में इसको बताऊंगा कि मैं एक म्यूजिकल करना चाहता था इंटरनेशनल लेवल का, क्योंकि हम जब भी जाते हैं बाहर ब्रॉडवे पर जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, तो देखकर हम चौंक जाते हैं, कहते हैं कि एक ऐसा हम कब कर पाएंगे। तो ये नहीं था कि हमारे पास टैलेंट नहीं है। हालांकि मैं इसे ब्रॉडवे या ब्रॉडवे से कंपेयर नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि हमारा जो ट्रेडिशन रहा है, जो पारसी थिएटर का जो ट्रेडिशन था, वो म्यूजिकल का ही था। और उस म्यूजिकल ट्रेडिशन को आज हिंदी सिनेमा अगर लेकर गया है, क्योंकि हिंदी सिनेमा है ही नहीं, म्यूजिकल ही है पूरा, करेक्ट, वही पारसी थिएटर की जो ट्रेडिशंस है उसी को लेकर हम जो ये फिल्में बनाते हैं, वही स्ट्रक्चर है उसका। तो लेकिन एक लाइव म्यूजिकल हमारे यहाँ हो तो ये हमेशा जो है मुझे लगता था कि करना चाहिए, और मैं करना चाहता था वो। और फिर जब मुझे ये मौका मिला तो ये था कि पहले ये टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो अब टेक्नोलॉजी थी और एक बेहतरीन थिएटर था, क्योंकि दो तीन चीजें बहुत जरूरी उसमें, टेक्नोलॉजी, फैसिलिटीज, इंफ्रास्ट्रक्चर, और ये और सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट ये था कि कोई ऐसा आदमी हो जो उसमें खूब पैसे डाल सके। और इसलिए फिर जब मैं शाहपुर जी पालन जी के पास गया, NCPA के पास गया, नेशनल सेंटर फॉर परफॉर्मिंग आर्ट्स, और उसमें खास करके शाहपुर जी पालन जी, क्योंकि ओरिजिनल फिल्म उनकी थी, तो उन्होंने कहा कि भाई देखिए हम आपके साथ हैं,
आप पैसे की फिक्र ना करें, लेकिन ऐसा प्रोडक्शन बनाएं जो मुगले आजम फिल्म के स्टैंडर्ड का हो, क्योंकि हम ये नहीं चाहते कि लेगेसी जो है वो आप उसे खराब करें, नहीं तो हमारी फिल्म है वो चली रही है। तो यही सिर्फ उनकी इंस्ट्रक्शन थी। तो शाहपुर जी पालन जी ग्रुप का बहुत बड़ा हाथ रहा है उसके साथ में, खास करके एक है वहाँ अपने दीपेश सालगिया जो उसके वहाँ जो मैनेजिंग डायरेक्टर है उनके रियल एस्टेट में, और वो बहुत पैशनेट है मुगले आजम को लेकर, तो उन्होंने बहुत सपोर्ट किया। वो मेरे साथ अगर नहीं होते तो ये प्ले वैसा नहीं होता जैसा बना है। तो वो साथ में थे, और शाहपुर जी पालन जी, फिर NCPA का थिएटर था बहुत खूबसूरत, और फिर जो है अपना इंटरनेशनली कुछ टैलेंटेड टेक्नीशियंस थे वो मेरे साथ में जुड़े, और फिर मेरे साथ में एक बहुत ही गैर मामूली मेरे कोलैबोरेटर है मयूरी उपाध्याय कोरियोग्राफर, वो बहुत ही खूबसूरत उन्होंने काम किया है उसमें। मनीष मल्होत्रा बहुत ही बेहतरीन इंसान एंड आउटस्टैंडिंग आर्टिस्ट, वो मेरे साथ जुड़े। पीयूष कनौजिया म्यूजिक में, एंड फिर मेरे प्रोडक्शन डिजाइनर और सारे सारे लोग, तो जुड़ बहुत अच्छे लोग जो हैं वो साथ में जुड़ते हैं। और फिर जो है सबसे बड़ा प्रॉब्लम था कास्टिंग का, क्योंकि देखिए आपके आपके जहन में मधुबाला है, दिलीप कुमार है, और पृथ्वीराज कपूर है, अब उनको आप रिप्लेस तो कर नहीं सकते, वो तो वंस इन अ लाइफ टाइम है, वो बाहर बार बार आने वाले नहीं है। तो अब आप नए लोगों को लेकर, और मैं ये बहुत क्लियर था कि मैं नए लोगों के साथ में काम करना चाहता हूँ, तो फिर हमने कास्टिंग की, और करते करते मुझे जो पहली बार जो नारकली बनी वो है प्रियंका बर्वे। एंड प्रियंका बर्वे बेसिकली तो सिंगर है, बहुत बेहतरीन सिंगर है, और वो प्ले जो है पहले करना भी नहीं चाहती थी, क्योंकि उसे पता भी नहीं था कौन है, कैसे है, क्या है। वो मराठी थिएटर से आती थी, तो वो बहुत ही सीमित थी थोड़ी, तो उसे लगता था मुझे ये हिंदी वाले लोगों के साथ में मुझे काम नहीं करना है, मुझे उनके साथ काम नहीं करना है। तो कुछ महीनों तक तो उसने भी टाला, फिर वो आई और वो अनारकली बनी, और फिर दूसरे एक्टर्स रहे निसार जो अपना ही बिकेम अकबर, और फिर अपना धनवीर थे वो बने सलीम। तो ये सब नए एक्टर्स, हालांकि कुछ एक्सपीरियंस थे, बट ये जो लड़कियां थी इस प्ले में, सोनल झा जो अपना कस्तूरबा सॉरी ये करती हैं उसमें अनारकली की माँ, जोधा भाई अच्छा जोधा भाई, हाँ सोनल झा, जोधा भाई, सोनल झा, वो एक्सपीरियंस थी लड़कियों में। बाकी दूसरी जो लड़कियां थी, चाहे वो आशिमा हो या प्रियंका हो, प्रियंका को थोड़ा एक्सपीरियंस था, आशिमा बिल्कुल नहीं थी। ये सारी लड़कियां जो थी उस प्ले में, पल्लवी थी, ये सारी बहुत ही यंग न्यू गर्ल्स जिन्होंने कभी कुछ काम नहीं किया था। ये दूसरी अनारकली कोई बिहार की लड़की थी, यही थी नेहा सरगम, जिसने जो जस्सी बनी है। मेरे बिहारी बहुत, बिहार के बहुत सारे लोग हैं, समझे आप, बहुत सारे प्लेस में जो है जो आपने उन लोगों से इतनी अच्छी उर्दू कैसे बुलवा ली। अरे भाई ये हमारे साथ एक डिक्शन टीचर हुआ करते थे कमाल साहब, अच्छा। उन्होंने जो है उनके साथ में काम किया। लेकिन मुगले आजम के सबसे बड़ी चुनौती ये थी कि देखिए ये मेरा प्ले नहीं है, ये हमेशा के आसिफ की जो लेगेसी है उसे मैं आगे लेकर, तो मेरे हमेशा जहन में ये रहता था कि मैं जो भी काम करूं, मैं अपनी जो के आसिफ साहब है, मैं हमेशा वो मेरे सामने रहते थे कि भाई ये कभी जो है इससे मायूस ना हो, निराश ना हो, कि मैंने जो कुछ भी किया है मैंने कहीं गलत नहीं किया हो उसके प्ले के साथ में, जो जो फिल्म उन्हें बनाई थी। तो ये प्ले में चुनौतियां इतनी आई थी कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ कि आज तक मुझे जो है ये दहशत थी कि इससे खराब काम जो मैंने जिंदगी में कभी किया ही नहीं होगा। जो शो के तीन दिन पहले जब मैंने रिहर्सल देखी, तो पहली बार मुझे लगता था कि मुझे नर्वस ब्रेकडाउन होने वाला है, मुझे लगा कि हर एक चीज गलत है इसके अंदर, कोई चीज सही नहीं, बिल्कुल खराब प्ले चल रहा है। लेकिन पता नहीं क्या हुआ, पहले दिन जब हमने जब उसका जो है जीरो शो जिसे कहते हैं इन्वाइटेड ऑडियंस के लिए किया, तो एक कुछ मैजिक जो है अपने आप बन गया उसमें। एंड देन उसके बाद में जो है ऑडियंस से जब ये पहुंचा प्ले, तो मैं आज तक ये समझ नहीं पाया हूँ कि ये प्ले इतना जो है लोगों को क्यों पसंद आता है, क्योंकि मेरे लिए तो आज तक वो ट्रॉमा जारी है कि ये प्ले शायद बहुत बढ़िया प्ले था और ये प्ले बहुत बड़ा फ्लॉप होने वाला है, लेकिन पता नहीं इसमें क्या मैजिक है, ये क्या हो रहा है। और बस मैजिक है, इट्स रियली अ मैजिक, मैजिक ही एकमात्र शब्द है, मैजिक जादू वही हुआ है उस प्ले के साथ। थोड़ा सा उसके संगीत पर बात करें, कि मुगले आजम अपने म्यूजिक के लिए जाना जाता है, अपने गीतों के लिए, अपनी चीजों के लिए। आपने तो लाइव गवाया अपने एक्टर से वहां स्टेज पर, तो
और क्या कमाल का वो टाइटल सॉन्ग है सलीम चिश्तिया। और फिरोज भाई, इंडियन हिस्ट्री में इतना शानदार कर्टिन कॉल मैंने नहीं देखा था हम सब ने, कि आप देखिए कि जिस तरह से सलीम चिश्तिया की कव्वाली वो बज रही है ग्राउंड में और सारे लोग बारी बारी से आ रहे हैं, तो थोड़ा सा म्यूजिक पर काम किया, क्योंकि म्यूजिक अब देखिए उसमें मैंने सुना है, मैं गलत हो सकता हूँ, कि बड़े गुलाम अली खान ने गाया था वो तानसेन गाना और वो सब, और वहां से लता मंगेशकर जी, और लता मंगेशकर जी ही प्रेजेंट करती हैं। ये आइडिया आपको कैसे आ, लता मंगेशकर जी प्रेजेंट करें और कैसे उन्होंने खुशी खुशी स्वीकार किया, और उसके बाद म्यूजिक के बारे में। लता जी के साथ में मेरा एक रिश्ता है और वो मैं उन्हें बहुत पसंद करता हूँ, बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। तो चूंकि ये प्ले हो रहा था तो मैंने कहा कि एक कि जब भी हम कोई चीज शुरू करते हैं तो एक शुभ उसकी शुरुआत होनी चाहिए। तो मुझे लगा कि इससे ज्यादा क्या अच्छा होगा कि लता जी उसे जो है वो प्रेजेंट करें। तो मैं उनके पास गया और मैंने कहा दीदी आप जो है थोड़ा कुछ बोल दें और मैं वो ऑडियंस के लिए उसे प्ले करना चाहूँगा। तो वो बेचारी इस उम्र में भी और अपनी जो उनकी जो हालात मतलब जो तबीयत थी उसके बावजूद भी वो आई और उन्होंने ये मुझे ऑडियो एक दिया और मुझे बहुत बहुत आशीर्वाद दिया। तो मैंने कहा एक उनके आशीर्वाद से अगर मैं शुरू करूँगा प्ले तो शायद कुछ अच्छा ही होगा। तो उन्होंने आशीर्वाद दिया और उन्हीं के इंट्रोडक्शन से फिर हमने वो प्ले किया। म्यूजिक का जहाँ तक के सवाल है, पीयूष कनौजिया और मैं आज पिछले समझ लें कि 20 साल से हम काम करते आ रहे हैं, तो एक बड़ा अच्छा तालमेल है हमारे बीच में। तो ओरिजिनल गाने हमने रखे लेकिन उसको पूरा के पूरा जो ट्रैक्स है उसको री रिकॉर्ड किया हमने। अच्छा, री रिकॉर्ड उसको भरा है। हाँ, पूरा ट्रैक्स री रिकॉर्ड हुए, उसको भरा है। ओके, और उसके साथ साथ दो ओरिजिनल है, जो चिश्तिया जो गाना है वो ओरिजिनल है और उसके साथ और गाने हैं, बिल्कुल ओरिजिनल कॉम्पोजिशन है और बाकी दो और हैं। तो तीन ओरिजिनल कॉम्पोजिशन है, बाकी जो पूरा म्यूजिक है, बैकग्राउंड स्कोर है, वो सब पीयूष ने एक बार वापस, बैकग्राउंड ओरिजिनल है, बाकी सब रिक्रिएट किया गया है। देखिए होता ही है हमारे यहाँ के म्यूजिकल, तो म्यूजिकल उसे कहा जाता है जब लाइव सिंगिंग हो। ऐसे बहुत सारे लोग कहते हैं म्यूजिकल है, वो म्यूजिकल अगर आप लिप मूवमेंट देंगे तो फिर वो म्यूजिकल नहीं होता है। तो ये म्यूजिकल अपने आप में ये प्योर म्यूजिकल है और इसीलिए ये चाहे वो सलीम चिश्ती वाला गाना हो या अपना दूसरे जो उन्होंने दो तीन और कंपोज किए हैं वो ओरिजिनल है। और हमें लगता था कि कुछ नई बात तो होनी चाहिए इस प्ले में, और हालांकि ये मुगले आजम ही है लेकिन फिर भी ये एक आपको बिल्कुल नया थिएटर एक्सपीरियंस लगता है, तो उसको हमने थिएटर में कन्वर्ट कर दिया है। लेकिन एक बात ये जानना भी जरूरी है कि इसकी बुनियाद जो है इस कहानी की ये थिएटर में रही है, क्योंकि ये ओरिजिनली प्ले ही था, अनारकली जो प्ले था ये उसी से जो है अपना इंस्पायर होके ये एक अपना वो बना है, प्ले अपना फिल्म बनी थी। उसके बाद इसमें एक और बदलाव किया है, जैसे वो एक गाना है मोहम्मद रफी ने गाया है मुगले आजम फिल्म में, मोहब्बत जिंदाबाद, आपने उसको बदल दिया है। हाँ, उसको संवाद में कर दिया है, बिकॉज कुछ गाने काट भी दिए हैं, कुछ छोटे भी कर दिए हैं, क्योंकि फिल्म 3.5 घंटे की थी और ये प्ले मेरा 2 घंटे और 25 मिनट का है, तो इतनी लंबी फिल्म जो है वो स्टेज पर मैं लाना नहीं चाहता था। आज की जो ऑडियंस है उसकी जो सहनशीलता जो है और उसका जो अटेंशन स्पैन है, देखिए मुगले आजम की सबसे खूबसूरत बात ये रही है कि 3 जनरेशन अपने साथ बैठ कर एक प्ले देखता है और ये सबसे ज्यादा जो है, पहले ऐसे लगता था कि यंगर जनरेशन नहीं देखेगा, पहले ज्यादा करके मिडिल एज और जो पुराने लोग आया करते थे, लेकिन धीरे धीरे हमने देखा कि यंगर जनरेशन भी आने लगा और कई बार 3 जनरेशन साथ में बैठकर एक प्ले देखता था और हमको आके मिलता भी था कि पहली बार ये 3 जनरेशन कम से कम 4-5 घंटे साथ में उन्होंने गुजारा है। तो ये मेरे लिए बहुत जो है, मैं बहुत खुश होता हूँ जब भी ये बात होती है, जब लोग आकर मिलते हैं। दूसरा ये कि इस प्ले ने लोगों को जोड़ा है, इस प्ले ने बहुत लोगों को जोड़ा, ये जोड़ने वाला प्ले है, तो उससे भी बड़ी खुशी होती है कि आज के माहौल में ये प्ले जब लोगों को जोड़ता है, हर एक तबके के लोग आते हैं, हर एक जबान के लोग इसमें देखने लगते हैं, जो प्ले आकर देखते हैं, क्योंकि हमने इंग्लिश ट्रांसलेशन भी रखा है साइड पर। तो ये है कि अगर आपको जबान अगर डिफिकल्ट लगती है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप मुगले आजम नहीं देख सकते हैं, तो ये प्ले सबको जोड़ता है। इस प्ले में कई कई ऐसे सीन्स हैं, ऐसे कई प्रसंग हैं, जैसे एक प्रसंग मैं कभी नहीं भूल सकता जिसको राजेश जैस ने संतराश की भूमिका निभाई थी, और उसमें अकबर आता है और वो अनारकली से पीछा छुड़ाने के लिए और सलीम को बचाने के लिए,
उसको गिफ्ट में देता है, अनारकली देना चाहता है, और जैसे बात करता है वो राजेश जैस ठठाकर हंसता है संतरास और कहता है, वो डायलॉग देखिए, कहता मैं, पूछती है कनीज की तुम क्यों हंस रहे हो, क्या तुम खुश नहीं हो, तो कहता है कि एक कमक्ल की बख्शीश का मजाक उड़ा रहा हूं। अब मैंने इस तरह से वो आता है, और आपकी दूसरी खासियत ये है कि इस प्ले में होंगे संसा, लेकिन एक छोटा सा छोटा कैरेक्टर भी स्वाभिमान और सेल्फ रेस्पेक्ट के साथ पोर्ट्रेट किया गया है इसमें, तो उसमें तरह का नहीं है ये प्ले, एक तरह से मैंने एक हिस्ट्री इस प्ले ने बनाई है। तो ये मुगले आजम, और इसके इसके थोड़े से मैं ही जानना चाहूंगा, क्योंकि इसमें 365 के करीब आपके कास्ट हैं और 365 इसके वॉलंटियर्स हैं। जब हम पहली बार नाटक देखने गए जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में, मैंने वहां से बंबई के बाद, तो एक ऑडियंस को फील गुड होता है, मैंने हर कोई विनम्रता से बात करता है, हाथ जोड़ता है, प्रेम से पहुंचाता, ये कभी नहीं होता था। मतलब आमतौर पर बाकी नाटकों में हम देखते हैं वो फील गुड का आपने ख्याल रखा, और मुझे राजेश जैस ही बता रहे थे कि दुबई या दोहा या बाहर जब भी टूर पर आपकी टीम जाती है, आप ख्याल रखते हैं कि आपका एक अदना सा हैसियत वाला भी कलाकार ठीक से सोए और खाए तब आप जाकर सोते हैं, तो आपने इतनी बड़ी टीम को मैनेज कैसे किया फिरोज भाई? इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ ये है कि हमारे यहाँ अपना छोटा बड़ा रोल होता है, छोटा बड़ा इंसान नहीं होता है, ये सिंपल प्रिंसिपल है। रोल कोई छोटा होता है, कोई बड़ा होता है, लेकिन इंसान तो एक होता है, तो हमारे यहाँ हर आदमी एक तरीके से उसको ट्रीटमेंट दी जाती है, क्योंकि वो शायद छोटा रोल कर रहा होगा लेकिन वो छोटा इंसान नहीं है। और ये भी हमारे समाज में एक बड़ा प्रॉब्लम है कि हमारे यहाँ जो हायरार्की बनी हुई है ना, कि हम जो आदमी काम करता है उसी को हम वो आदमी भी समझते हैं, तो अगर कोई छोटा काम करता है तो हमें लगता है कि छोटा आदमी है, और ये हमारे समाज की बहुत बड़ी प्रॉब्लम रही है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये चीज़ मैं अपने थिएटर में नहीं लाना चाहता हूँ, इसलिए मुझे थिएटर बहुत पसंद है कि यहाँ एक किस्म की जो है इगैलिटेरियनिज्म है, यहाँ ऐसा कोई हर एक तरीके से साथ में खाता है, साथ में रहता है, कोई छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं, हर एक आदमी को उतनी इज्जत मिलती है। और मेरे यहाँ ये कहा ज़्यादातर कि हमारे दो तीन चीज़ें बहुत क्लियर है, सबसे पहले ये है कि हमारी जो महिला है वो अपने आप को वहाँ सबसे ज्यादा पावरफुल समझे, ये सबसे ज्यादा, वहाँ हमारे यहाँ लड़के जो है वह औरतों से, लड़कियों से डरते हैं, ये उल्टा है। और दूसरा ये है कि जो सबसे छोटा काम करता है उसको सबसे ज्यादा हम देखते हैं कि उसको इज्जत दी जाए, क्योंकि ये अगर, क्योंकि उससे उसका जो है आत्मविश्वास बढ़ने लगता है और वो चाहता है कि वो भी कॉन्ट्रीब्यूट करे, क्योंकि हर एक इंसान का कॉन्ट्रीब्यूशन थिएटर में जरूरी है। एक लाइव थिएटर में अगर एक आदमी भी वो चूक जाता है तो वो पूरे थिएटर एक्सपीरियंस के लिए उस पर बहुत बड़ा असर होता है। तो ये बात हमारे यहाँ बिल्कुल तय है, और ये हमारे प्रिंसिपल है, सिद्धांत है, सिद्धांत प्रिंसिपल मैंने नहीं किए, ये थिएटर के हैं, ज्यादा थिएटर वाले जाते हैं ये अपने संस्कारों को लेकर जाते हैं, तो थिएटर के संस्कार इतने हैं कि इसीलिए मैं कई बार सिनेमा से भागकर वापस थिएटर में आना चाहता हूँ, मैं थिएटर लोगों को मिलना चाहता हूँ, थिएटर लोगों के साथ में रहना चाहता हूँ, क्योंकि थिएटर के संस्कार जो है वो बहुत गैर मामूली है। फिरोज भाई, एक और गाने के बारे में बात कर लेते हैं चलते चलते, अभी तो और इस बार आपसे सवाल पूछेंगे और जो दर्शकों ने पूछे होंगे, प्यार किया तो डरना क्या जो गाना है वो सिनेमा की लोग कहते हैं कि उदंती है ये, कि उसको 7 साल लग गए थे के आसिफ को फिल्माने में, और इतने तरह के शीशे और जवाहरात और बनाए गए थे, आपके दिमाग में जब आपने सोचा होगा कि इसको थिएटर में कैसे कन्वर्ट करना है, लोगों के दिमाग में तो उसकी वही भव्यता मैजेस्टिक वही शो होगा, तो उसको आपने कैसे किया मुगले आजम? देखिए, ये मैं कहता हूँ कि प्यार किया तो डरना क्या जो गाना है इसका श्रेय जाता है मयूरी उपाध्याय, क्योंकि उसने जिस तरीके से उसको कंसीव किया, मेरे लिए तो वो एक गाना था और मैंने कहा कि देखिए इसे कोरियोग्राफ करना है, एंड बेसिकली जो स्टोरी है उसकी कि वो बैठा है, वो उसको, मैं समझता हूँ उससे ज्यादा बेहतरीन लाइन कोई आई नहीं है कि पर्दा नहीं जब कोई खुदा से बंदों से पर्दा करना क्या, एक शहंशाह को एक औरत चैलेंज करती है, मैं समझता हूँ इससे ज्यादा बुलंद किसी औरत की आवाज नहीं हो सकती है, जो प्यार किया तो डरना क्या, ये जो लाइन है, तो वो मयूरी ने उसको बहुत ही खूबसूरत तरीके से इंटरप्रेट किया कि पहले अनारकली है और उसकी तरफ अकबर है, तो जो कॉस्ट्यूम भी जो दिया लड़कियों को वो अकबर का कॉस्ट्यूम डुप्लीकेट किया,
एंड जैसे जैसे उसका गाना होता है धीरे धीरे अकबर जो है जो और लड़कियां हैं जो डांसर वो अनारकली में तब्दील होने लगती है और फिर सारी के सारी लड़कियां अनारकली बन जाती हैं और वो जो कोरियोग्राफी है और जो इंटरप्रिटेशन है इसका पूरा श्रेय मैं मयूरी को देता हूँ. मैंने ऐसे इमेजिन नहीं किया था, उसने किया था इसको. फिरोज भाई हम तो मुगले आजम पर भी उसी तरह गांधी माई फादर की तरह कई घंटे बातचीत कर सकते हैं, लेकिन अब मैं आखिरी सवाल अभी पूछूंगा आपसे, उसके बाद रिजवान मुखातिब होंगे. आप ये बताइए कि आप अब इस देश में जो अभी समय चल रहा है, कोरोना क्राइसिस का समय चल रहा है, पूरी की पूरी फिल्म इंडस्ट्री बंद है, थिएटर बंद है, इस देश में लगभग 2 करोड़ संस्कृति कर्मी कलाकार भुखमरी के कगार पर हैं, उनके शोज रुक गए हैं, और आप जानते हैं एक गरीब मुल्क है और उसमें जितने थिएटर के लोग हैं और कलाओं से जुड़े हुए लोग हैं उनकी एक फ्लोटिंग इकोनॉमी है. मैंने पैसा वो मेहनत करते हैं, पैसा आता है, वो डेली वेजेस के जैसे वो काम होता है पूरे देश में. तो ये कोरोना क्राइसिस के बाद का थिएटर और सिनेमा थोड़ा सा आप क्या सोच पा रहे हैं, क्योंकि हमारा देश तो शताब्दियों से रहा है और ह्यूमन हिस्ट्री में बहुत सारे ऐसे क्राइसिस आए, जैसे 1918 में प्लेग और स्पेनिश फ्लू आया, इतने लोग मरे, लेकिन कल्चर तो चलता रहता है ना, कल्चर चलता रहता है. आपके दिमाग में अभी आप भी 3 महीने से लॉकडाउन है, आपको क्या लगता है, थोड़ा सा इस पर आप प्रकाश डालें. देखिए ये जो हो रहा है ये ऐसा कभी हुआ ही नहीं है ह्यूमन हिस्ट्री में. इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये हो गया कि लोग एक दूसरे से अलग रह रहे हैं, अलग रहना चाहते हैं. इस माहौल में थिएटर कैसे करें, सिनेमा फिल्म कैसे बनाए, शूट कैसे करें, तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये होगा कि ये कब ऐसा होगा कि हम एक साथ फिर प्ले कर सके और लोग प्ले देख सके, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग के साथ में तो आप ये चीजें कर नहीं सकते हैं. तो ये सबसे बड़ी चुनौती हमारे लिए आई है कि यहाँ से लेकर हम कहाँ जाए. तो एक बात तो ये भी है कि मानसिक तौर पर लोग बहुत परेशान हैं. एक तो ये देख करके लोग इतने महीने तक काम नहीं कर रहे हैं, तो जो छोटे लोग हैं जो सिर्फ इस पर डिपेंड करते हैं उनका क्या होगा, तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है. फिल्म वाले तो अपना खैर एसोसिएशन वगैरह से कुछ कर रहे हैं, लेकिन थिएटर वाले क्या करने वाले हैं, और मुझे लगता है कि इस पर सिर्फ सोच ही नहीं बल्कि कुछ ठोस कदम उठाने होंगे कि लोग जमा करें पैसा कि इन लोगों तक पहुंचाया जाए. पहले तो ये है कि जो लोग सबसे ज्यादा इससे अफेक्टेड हैं उनको राहत पहुंचाई जाए, ये सबसे पहले जरूरी है हमारा. दूसरी बात यह है कि किस किस्म का नाटक होगा, किस किस्म की फिल्म होगी. ऑनेस्टली मैं ऐसे कहूँ कि मैं खुद परेशान हूँ, सिर्फ परेशान ही नहीं हूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि क्या होगा. क्योंकि जब तक हमारे पास वैक्सीन नहीं आती है या हमारे पास अगर उसकी बीमारी का कोई अपना इलाज नहीं आता है, तब तक हमारा कोई भी चीज सोचना जो है वो व्यर्थ है. इसलिए क्योंकि आज अगर देखिए दुकानें खुली है लेकिन दुकान में कोई जाने को तैयार नहीं है, सोसाइटी में लोगों को बाहर आने नहीं दे रहे हैं, जाने नहीं दे रहे हैं, लोग दहशत में, एक तरह की दहशत है. जब तक ये दहशत नहीं जाएगी, जब तक आप वहां से नहीं निकलेंगे, तब तक आप जो है इन चीजों में जाएंगे नहीं. दूसरी बात यह है कि इकोनॉमिक जो है इसका असर इतना होने वाला है कि लोगों के पास पैसे नहीं होंगे कि हम एंटरटेनमेंट में डालें या नाटक या फिल्म देखें, क्योंकि वो शायद हमारे लिए सबसे लास्ट होगा. अब इसमें यह है कि फिल्में तो आप फिर भी OTT प्लेटफॉर्म पे देख लेते हैं, टीवी पर देख लेंगे, नाटक तो देख नहीं सकते हैं. नाटक आप कुछ भी करें उसे आप ये प्लेटफॉर्म पर दिखाते हैं, उसका असर वो होता ही नहीं है. तो जो लाइव थिएटर है मैं समझता हूँ सबसे एंड में होगा. तो ये हमारे लिए सबसे बड़ी चुनौती है और मैं समझता हूँ कि ये कुछ महीनों तक चलने वाला है. लेकिन जैसे हम कहते हैं कि दिस टू शैल पास, लेकिन जब ये खुलेगा तो ये समझ लीजिए कि लोग दौड़ेंगे प्लेस देखने के लिए, लाइव शो देखने के लिए. लेकिन कुछ महीनों के लिए, शायद एक साल तक, हमें इसको जो है we will have to hang on there for at least that period of time. फिरोज भाई हमने बहुत सारे मुद्दों पर बात की, आपके थिएटर पर, आपके सिनेमा पर, आपके टीवी सीरियल पर, आपके विचारों के बारे में, आपके पृथ्वी थिएटर और मुंबई के इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन से लेकर अब तक. आप कुछ कहना चाहते हैं इस देश के दर्शकों से, क्योंकि बहुत सारे लोग, हमें पता नहीं अभी चल रहा है, बाद में पता चलेगा, चारों लोग आपको सुन रहे हैं और देख रहे हैं, वो देश में ही नहीं दुनिया में, मिडिल ईस्ट में, लंदन में, पेरिस में, सब जगह आपको लोग देख रहे हैं, सुन रहे हैं. तो आप हमारे लिए और बहुत सारे रंगकर्मियों के लिए एक आइकन की तरह हैं, क्योंकि आपने एक सामान्य इंसान को इज्जत बख्शी है अपने रंगकर्म में और अपने सिनेमा में.
तो आप जो भी कहना चाहते हो अपनी ओर से, जो चीजें आपके मन में है आप कह सकते हैं। फिरोज भाई। नहीं, मैं अभी लोगों से सुनना चाहूंगा कि वो मैं खूब बोल चुका हूँ अभी तक, लेकिन अब मैं लोगों के सवाल सुनना चाहता हूँ और जो सवाल होंगे मैं उसे जवाब देने की कोशिश करूंगा। रिजवान से अनुरोध करूंगा कि रिजवान इसको और आगे देखें और कैरी करें। Thank you so much, Jiji, for such an animated discussion and such an enriching discussion it was. I think ये discussion ने कई level पे audience को enrich किया। फिरोज साहब की जिंदगी की बारे में जिस तरीके और work के बारे में जिस तरीके से you know background stories अभी discuss की गई और जो scene to scene discussion हुआ, I don't think ये इतना depth में फिरोज साहब का work के बारे में audience को देखने के लिए कभी मिला होगा। I think this is such an enriching डिस्कशन एंड वेरी वेरी एकेडमिक डिस्कशन एज वेल, क्योंकि जो सिनेमा थिएटर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो ये कई दशक तक उनके लिए एक एक बुक की तरह काम करेगा ये डिस्कशन। मैं कहीं पे एक थिएटर क्रिटिक से कहीं पे मैं लिखा देखा था, उन्होंने बोला कि फिरोज अब्बास खान साहब के बाद में थिएटर सेम नहीं रहा, थिएटर में कुछ बचा नहीं, उन्होंने सब कुछ कर डाला। मतलब कि जहाँ पे आपको एक एक मिनिमलिज्म देखने के लिए मिलता है थिएटर में, तुम्हारी अमृता में दो कैरेक्टर हैं, डेढ़ घंटे बात हो रही है गुफ्तगू, बेहतरीन एस्थेटिकल अंदाज में दो लाइट है, मतलब बेहतरीन लेवल का मिनिमलिज्म, और वहीं पे फिर आपको मुगले आजम में एक स्पेक्टेकुलर चीज देखने के लिए मिलती है। तो वो बोलते हैं स्टूडेंट्स और थिएटर स्टूडेंट को सजेस्ट करते हैं कि अगर आपको थिएटर सीखना है, थिएटर समझना है, जस्ट वॉच फ्रॉम अब्बास खान, यू नो यू आर नॉट सपोज टू गो टू एनी थिएटर इंस्टीट्यूट। तो एक बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है किसी भी आर्टिस्ट के लिए, किसी भी डायरेक्टर के लिए, थिएटर क्रिटिक्स के जरिए जो ये बोला गया है। बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट लाइव आए हैं यहाँ पे, सबसे मैं तो साहब के लिए धीरे धीरे पढ़ दूंगा क्योंकि शो में ऑलरेडी हम लोग 1 घंटा 20 मिनट चुके हैं, तो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट जो कॉमेंट्स है यहाँ पे पढ़ दूंगा और आई थिंक विद इन 5 मिनट्स विल क्लोज दी शो। सबसे पहला कमेंट है रवि रंजन, वो बोलते हैं जब गांधी फिल्म के डिस्कशन हो रहा था गांधी प्ले का, ही सेज कि गांधी आज भी प्रासंगिक है और रहेंगे हमेशा, विच इज अज कॉम्प्लीमेंट, क्योंकि जब ये आर्ट वर्क को कोई भी ऑडियंस देखता है, चाहे वो थिएटर हो या आपका सिनेमा हो, और उसके बाद में अपनी लाइफ में वो इम्बाइब करता है और उन वैल्यूज को आगे लेके बढ़ाता है, सो दिस इज अज कॉम्प्लीमेंट फॉर एनी आर्टिस्ट। नेक्स्ट कॉमेंट फ्रॉम श्रद्धा रिजवान, शी सेज सच ए वंडरफुल इंटरव्यू अजीत जी, थैंक्स फॉर लेटिंग अस नो फिरोज साहब द डायरेक्टर एंड द पर्सन एट द सेम टाइम, फिरोज साहब यू लिव थिएटर and being an amateur theater artist myself, I know that to continue in this stream, just being you know passionate is not enough, it needs a lot of self determination to continue to be part of the this performing art. I think very well said by Shraddha ji. I think Afroz sahab kuch bolna chahenge is comment ke upar aap. It's very humbling. I think aap mujhe sawal puche to better hai. अगर हमको थिएटर में एज ए एक्टर और एज ए डायरेक्टर हमको अपना प्रोसीड करना है तो किस तरीके से इनिशिएटिव हमको लेने चाहिए? देखिए डिपेंड्स, आप जहाँ सबसे पहले तो आप अगर किसी थिएटर ग्रुप के साथ में पहले जुड़ जाए, अप्रेंटिस करें उनके साथ में, तो बेहतर होगा कि आप जैसे बम्बई में कोई हमारे पास मतलब क्या कहते हैं थिएटर ग्रुप्स बहुत हैं, अगर आप जिस भी भाषा में, चाहे मराठी में हो, गुजराती या किसी में, तो पहले आप उनके साथ में जुड़ जाए, तो अगर आप जुड़ेंगे तो ही आपको पता चलेगा, क्योंकि पहले थिएटर ये सिर्फ ये नहीं है कि आप थिएटर में गए इमीजिएटली एक्टर डायरेक्टर बन गए, थिएटर का अपना एक थिएटर के कुछ संस्कार है, पहले उससे जो है आपको इम्बाइब करना पड़ता है, तो इसलिए बेहतर होगा कि आप कम से कम कुछ वक्त एक थिएटर कंपनी के साथ में काम करें। Great. I think this question is well answered. रवि रंजन लिखते हैं कि आप नए रंग कर्मियों के लिए कोई संदेश दें सर, ये बहुत जरूरी है आज के लिए। संदेश क्या दूं मैं रंग कर्मियों के, कोई भी रंग कर्मी है उसकी तरफ तो मेरी बहुत सारी इज्जत है कि जो भी दूसरी चीजें छोड़कर जो रंग कर्मी बनता है, जो थिएटर में काम करता है, तो वो उसके लिए बहुत बड़ा, उसके लिए जिगर चाहिए और उसके लिए जो जो कमिटमेंट चाहिए वो बहुत बहुत ही गहरा होता है और बहुत ही गैर मामूली है। तो इसलिए मैं संदेश नहीं देना चाहूँगा, मैं तो सिर्फ आपको जो है आपको शाबाशी और बधाई देना चाहूँगा। दैट्स ऑल। एक और क्वेश्चन है, ये पूछते हैं कि जब एक आर्टिस्ट नई नई डायरेक्टर के साथ में थिएटर में काम करता है
तो एक आर्टिस्ट को नए एवरी न्यू डायरेक्टर के साथ में अपने को आपको क्या नए तरीके से पेश करना जरूरी है या एक आर्टिस्ट को एकदम ब्लैंक जाना चाहिए डायरेक्टर के सामने? मैं समझता हूँ हर नए डायरेक्टर के पास आप बिल्कुल ब्लैंक जाएं, आप पुराना जो भी है आपका वो सामान दूर रखें और नए डायरेक्टर के साथ में नई चीजें, जितना आप ब्लैंक स्लेट होकर जाएंगे उतना आप बहुत अच्छी सारी चीजें लिख पाएंगे अपने ऊपर। अगर आप दूसरा बैगेज लेकर जाएंगे तो फिर ना यहाँ के रहेंगे ना वहां के रहेंगे, वो ज्यादा करके कॉन्फ्लिक्ट अपने आप से भी होगा और डायरेक्टर से भी होगा। आप बिल्कुल ब्लैंक स्लेट। तो बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन एक और है फिरोज साहब, ये पूछते हैं कि कई बार आर्टिस्ट दूसरे आर्टिस्ट को इमिटेट करता है, लाइक जिसने दिलीप कुमार को अपना फेवरेट बना लिया या थिएटर आर्टिस्ट को अपना फेवरेट बना लिया, क्या ये जरूरी है एक आर्टिस्ट के लिए या उसको अपना एक खुद एक अपना मकान तलाशना चाहिए, अपनी खुद एक्टिंग स्किल तलाशनी चाहिए? देखिए आपको अच्छे एक्टर से इंस्पायर होना चाहिए, उनको कभी इमिटेट नहीं करना चाहिए। तो ये इमिटेशन और इंस्पिरेशन के बीच में कई बार लाइन बहुत थिन होती है, क्योंकि आप किसी अच्छे एक्टर को देख के इतने प्रभावित होते हैं कि आप वो इंसान बन जाते हैं। ओके, एक वुडी एलन की बड़ी जबरदस्त फिल्म है, उसका नाम है जेलिग, अगर आपको कभी मिले तो आप जरूर देखिएगा। तो उसमें बड़ा इंटरेस्टिंग है कि वो कैरेक्टर जिसको भी मिलता है वो उसी तरह बनने लगता है। तो ये एक्टरों के साथ भी होता है कि आप इतने उससे इंप्रेस हो जाते हैं कि फिर अनकॉन्शियसली सबकॉन्शियसली वो आप में घुस जाता है और वो फिर आप जब, और मैं देखता हूँ, मैं कई बार देखता हूँ बहुत सारे एक्टर्स को, और खास करके ये दायित्व बनता है जो डायरेक्टर्स होते हैं, वो जब डायरेक्टर्स को करते हैं एक्ट करते हैं तो कई बार वो एक्टर भी डायरेक्टर से इतने प्रभावित होते हैं कि उसी तरह बिहेव करने लगते हैं। एक्टरों का खास करके जब आप देखें तो आप जब बड़े ग्रेट एक्टर्स को देखते हैं तो उसके प्रोसेस को समझें, ना कि उसके जो बाहर जो उसने किया है वो, कि किस तरीके से वो उस प्रोसेस के साथ में इतना जबरदस्त परफॉर्मेंस कर पाए। उससे खूब जो है आप प्रोत्साहन लें, प्रेरित हो, इंस्पायर हो, बट इमिटेट कभी ना करें। अ बैड ओरिजिनल इज मच बेटर देन अ फेक इमिटेशन, ये याद रखिएगा। फेक इमिटेशन से वो बैड ओरिजिनल इज ऑलवेज बेटर। अरे इससे अच्छी सलाह स्टूडेंट्स आपको नहीं मिलेगी, यू आर गेटिंग फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस, यू नो। सो एक ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ये पूछ रहे हैं जनाब कि ये फिल्म एक्टिंग और थिएटर एक्टिंग में सर हमको कुछ टिप्स दीजिए, अगर मैं एक्टर हूँ, फिल्म में भी काम करना चाहता हूँ, थिएटर में भी काम करना चाहता हूँ, तो मुझे दोनों विधाओं के लिए कैसे अपने आप को स्पेस में ढालना है, क्या क्या चीजों का ख्याल रखना है? इसके लिए तो मुझे आना पड़ेगा, थोड़ा सा आप वाकई विस्तार से बोलिए, क्योंकि हिंदी इलाके में ये बहुत बड़ा क्लैश है। यहाँ दिल्ली के मैं सुनता हूँ बहुत सारे इंटेलेक्चुअल्स एक्टर से को पसंद नहीं करते जो सिनेमा में वो काम करते हैं, जबकि वो नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा से पास आउट होकर गए हैं। जैसे इरफान ने इंटरव्यू में कहा था कि उसने झूठ बोला था कि वो थिएटर करेगा तो फिल्म में ही गया था। तो ये जो बाइनरी हमने बना दी है सिनेमा और थिएटर की, शायद दुनिया में और किसी और भाषा में नहीं है जो हिंदी में है। तो जरूर हम इस पर, बहुत अच्छा रिजवान आपने पूछा। थिएटर और सिनेमा एक्टिंग के अंदर एक बात ये बताऊं कि थिएटर एक्टर धीरे धीरे सिनेमा एक्टिंग समझ जाता है और फिर बहुत बेहतरीन एक्टर बन जाता है। सिनेमा एक्टर को थिएटर बनना बहुत मुश्किल है, ये बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि वो दोनों ग्रामर बहुत अलग है। जो सिनेमा एक्टर होता है वो सिनेमा, जो थिएटर एक्टर होता है वो ज़्यादातर लाउड होता है क्योंकि उसे दूर तक पहुँचना होता है, और जो सिनेमा एक्टर होता है वो जानता है कि छोटा सा जो है उसका एक एक्सप्रेशन आंखों में और वो सारी चीजें कैमरा कैच करता है, तो उसे सिर्फ एडजस्ट होना पड़ता है कि एक सिंगल फ्रेम वाइड एंगल से वो कैमरा के जो क्लोजअप्स हैं उसके अंदर कैसे काम कर पाएगा। तो उसे धीरे, और दूसरी बात उसे समझना पड़ता है कि मुझे छोटे छोटे पोर्शन में कैसे काम करना है, क्योंकि थिएटर में ये होता है आप शुरू हुए और शुरू हो गए, ठीक है, लीनियर होता है आपका, लेकिन सिनेमा में आपके जो शॉट्स होते हैं वो सीन्स होते हैं वो शायद एक साथ कहीं पता नहीं स्टोरी में कहाँ होंगे, लेकिन एक साथ शूट होते हैं क्योंकि एक ही लोकेशन पे आपको करना पड़ता है एक ही। तो वो जो अपना ट्रांसफॉर्मेशन है फ्रॉम थिएटर टू सिनेमा एक्टर, ये इसमें थोड़ा वक्त लगता है, एंड इसीलिए मैं सोचता हूँ कि ये जो NSD का एक बड़ा अच्छा कोर्स था वो करते हैं कि वो भेजते हैं लोगों को यहाँ FTII में, तो बिफोर दे कम इन टू सिनेमा एक्टिंग, अगर वो थोड़ा जो है किसी की डिप्लोमा फिल्में होती हैं, मैं जानता हूँ कि इरफान ने कितनी सारी डिप्लोमा फिल्में की थी FTII में इससे पहले वो आए, वो ऐसे बहुत सारे एक्टर्स हैं उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है, तो वो ज़रा कंफर्टेबल हो जाए कैमरे के साथ में, क्योंकि हम परफॉर्म करते हैं एक लाइव बड़ी ऑडियंस के लिए, और ये आपको परफॉर्म करना पड़ता है विदाउट एन ऑडियंस,
तो यू आर टॉकिंग, यू आर वर्किंग विद द कैमरा, तो ये जो एडजस्टमेंट है मीडियम का, तो वो अगर आप जितना करें, या तो अगर आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है तो आज तो आपके पास छोटे मोटे कैमराज हैं, अपना फोन पर भी कर सकते हैं, जितना हो सके आप एडजस्ट करें अपने आप को ये समझने के लिए कि सिनेमा की एक्टिंग जो है ना वो बिल्कुल उससे ग्रामर जो है उसका बिल्कुल अलग है, तो वो एडजस्ट अगर आप करें और जैसे आप उसे समझने लगे तो देन यू विल बी मोर कंफर्टेबल, वरना पहले जब थिएटर आ रहा एक्टर आता है तो वो एक साथ हर चीज करना चाहता है और वो सिनेमा के लिए बहुत मुश्किल होता है कैमरे के लिए, खास करके जब वो क्लोजअप में आता है तो भद्दा लगने लगता है, तो इसीलिए वो जो एडजस्टमेंट है उसका वो करने के लिए वो जितना कंफर्टेबल, जितना कैमरे के सामने काम करें, कुछ नहीं तो खुद खड़े हो जाए, बैठे रहे कैमरे के साथ में और फिर उसको देखें कि क्या उसका असर होता है जब आप उसे बड़े स्क्रीन पर देखते हैं, तो ये करना बहुत जरूरी है मेरे लिए। हालांकि ये बहुत गहरा सब्जेक्ट है, इसके लिए शायद मुझे एक नया जो है कोई वर्कशॉप करना पड़े या मैं जाऊँ उसको समझाऊँ तो ज्यादा बेहतर होगा, बट इसीलिए कैमरे से एडजस्ट करना बहुत जरूरी है। Surely, I think we can have a master class on acting, you know, maybe in future. And this has been really a mini masterclass now. In itni microscopic details aapne de di hai actors ko. I'm sure they are going to implement them in you know, their profession. Kyunki डेढ़ घंटा होने वाला है, I think we will take two more sort of comment and questions as well. एक श्रद्धा ने दोबारा पूछा है आपसे, तीन बार वो लिख चुकी है, सर प्लीज शेयर ए हिलेरियस इंसिडेंट हैपेंड व्हाइल एनी ऑफ योर प्ले वॉज गेटिंग स्टेज, सो please share a hilarious incidents happened while any of your play was getting stage, so incidents as a yes ha to maine bhai hilarious to matlab main aapko matlab bahut sare hilarious ki aapka heart rate jo ke bacha tha ke humne jab play kiya tha mahatma versus gandhi durban mein to wo durban mein apna jab play kiya tha to boman irani usme gandhi kar rahe the ओके बहुत वेट लूज किया था उन्होंने और वो थी और जयती भाटिया जो थी कस्तूरबा थी और मैं उसमें प्ले में एक्टिंग कर रहा था एज हरीला, तो ये एंटर करते हैं अपना कौन बोमन ईरानी और ऑल ऑफ अ सडन उसने बा को कहते हैं वाओ बा वाओ, अब पीरियड प्ले है और उसने कहा वाओ, तो ऑडियंस खूब हंस पड़ी उसको देखकर, तो वो और दूसरा जो मैंने आपसे कहा कि अब हिलेरियस कहे कि यू नो क्या कहें उसका कि जब तुम्हारी अमृता हम कर रहे थे तो 10 में से 8 लोग सो गए थे तो वो मेरे लिए अपने आप में एक बड़ी हिलेरियस बात थी कि लोग ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट हैं फिलहाल मुझे ध्यान में एकदम नहीं आ रहे हैं लेकिन यस right now I don't remember many hilarious incidents. I'm sure Shraddha you got you know this you know famous incidents of Boman Irani which was really sort of you know moment she is laughing Shraddha is standing right. तो मतलब इमेजिन गांधी आकर कह रहे हैं वाओ सो आई थिंक वी विल टेक वन मोर क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन आपके नए ड्रामा के बारे में पीपल आर वेटिंग क्या है क्या आप नया प्ले लाने जा रहे हैं फिलहाल तो कुछ नहीं है मैं एक ऑलरेडी स्क्रिप्ट है मेरे पास जो मैं करना चाहता हूं उसका नाम है प्ले का मसीहा टुनाइट जो इकबाल राज ने लिखा है और उसके अलावा फिलहाल मैं कुछ फिल्म के पर जो है हम काम कर रहे हैं तो हो सकता है कि आने वाले सालों में मैं अब फिल्में और बनाऊँ क्योंकि मैंने सिर्फ दो फिल्म बनाई हैं लेकिन अब मेरा दिल करता है कि मैं फिल्में और बनाऊँ तो अगले उसकी स्क्रिप्टों पे कुछ काम चल रहा है बता नहीं पाऊँगा अभी इट्स टू अर्ली बट यस प्ले और फिल्म दोनों पर काम चल रहा है ग्रेट सो वी आर गोइंग टू सी यू नो सम ग्रेट स्टफ फ्रॉम फिरोज अब्बास साहब इन न्यू फ्यूचर And it's been such an honor talking to you today. You know, with this show has come to an end because you already spent 1.5 hours today. Thank you so much, Rosa. आपने हमको आज join किया and in such a for enriching journey you have shared with us today. It's been such an honor having you today on the show. And Ajit ji, thank you to you too also as well. Thank you very much. I'm very sorry that we had this technical problem, but it's been a pleasure and honor to be on the show. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, Rosa. Thank you so much, Ajit ji, for joining us today. So, here is only that much for today's show. On next Saturday, you'll be having another personality at 11:30 a.m. Please keep watching IMC Manu Facebook page. We'll be informing you about the next personality by tomorrow. Till then, please take good care of yourself. Stay home, stay safe. Thank you so much. Goodbye.